करेंगे थैंक स्टार्ट। यू. द क्लास इज फ्री टू आस्क एनी क्वेश्चन एनी टाइम. इंटरप्ट मी एनी टाइम. दिस क्लास इज नॉट लिमिटेड बाई एनी टाइम बिकॉज वी आर ऑल सिटिंग एट आवर होम्स, सो नो इशूज. नाउ लेट अस स्टार्ट आवर डिस्कशन टूडे. What is a tender? What is a contract? What is an agreement? Can anybody tell me? Can somebody tell me the difference between tender, agreement, and contract? Can anybody answer? उमेश कुमार जी, आर यू देयर? राजेश कुमार, एसएससी दिल्ली दानापुर. पार्टिसिपेंट प्लीज रेस्पॉन्ड. इफ यू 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 हैव टू रेस्पॉन्ड इवन इफ यू मे नॉट गिव द करेक्ट आंसर. वेल इट मस्ट बी इंटरैक्टिव प्लीज. अरविंद कुमार, सी एस मीना, राजेश कुमार विश्वास, रामदयाल मिश्रा. Somebody has written tender we often call as invitation of bread, whereas contract is an agreement which is forcible by law. Absolutely correct. This is the answer which I was looking for. Tender is, who has given this answer? Arvind Kumar. Tender is an invitation. Tender is an offer. What is the meaning of the word tender? Can anybody give me? No. Tender doesn't mean, tender means soft? No. Tender means legal? No. Tender means offer. Who has given this answer to me? Tender means offer. Umesh Kumar has probably given this answer. Tender is actually, yes, if you have seen in paper sometime, the minister tendered his resignation. That means minister offered to resign. So the meaning of tender is offer, exactly. So tender is basically an offer. And agreement is, now let us see. Tender is a sort of bid made by the contractor for execution of certain work or supply of material for his. Am I sharing the content? Yes, share. Can you see now? Yes sir, your screen is visible, sir. Visible, na? Tender is, yes, a sort of bid made by the contractor for execution of certain work or supply of material for a specified work under a specified condition within prescribed limit of time. Yes, sir. It is called inviting interested parties, persons, to submit their bids in response to the notification of the tender. But then what is agreement? Agreement is offer plus acceptance. But this is not contract. Agreement is offer plus acceptance, but this is not contract. Then what is contract? Contract is agreement plus enforceability. When it is in the law of land, the agreement is enforceable by law of land, then it is known as contract. Now, if I give an analogy to it, all of you must be married by now, I think. Kyo bhai? Yes, sir. Many of you must be married. So, yes, sir. When offer came for your marriage, it was a tender. When you said yes to the proposal, it was an agreement. But when you sat in the mandap and you married, that was the contract. Because after that, it is enforceable under law of land. Before that, till it is agreement area, it is not enforceable under the law of land. Agreed?
Am I clear? Yes, sir. Your voice is clear, sir. No, voice नहीं, बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? Yes, sir. So agreement is offer plus acceptance, and contract is agreement under enforceability of law of land. Agreed? Is the shared screen visible? Can be full screen, sir. Huh? Screen is visible, sir. Shared screen is visible, na? Yeah, visible, sir. It may you may put in a full screen mode, sir. Yeah, visible, sir, visible. Okay. Now, what are the essentials of a valid tender? What are the essentials of valid offer? You can say, number one, it must be unconditional, must be made at proper place and time and form, must conform to terms of obligation. The person by whom the tender is made must be able and willing to perform his obligations. There must be reasonable opportunity for inspection. Tender must be made to the person, proper person. It must be of the full amount. Is it okay? Umesh Kumar ji, is it clear or something needs to be told? Kya keh rahe hain? Kya keh rahe hain? Please proceed, sir. Okay, sir. नहीं नहीं आप बोले नहीं तो फिर जो है मामला गड़बड़ हो जाता है, फिर समझ नहीं आता मुझे कि क्या करूं। हिंदी में एक्सप्लेन, हिंदी में बोलूं? पापा पापा यूज बहुत लैंग्वेज, हिंदी में बोलूं? बहुत लैंग्वेज शुरू करूं? हाँ जी सर, पीपल आर आस्किंग फॉर हिंदी सर। ओके, पिछली बार इन लोगों ने अंग्रेजी में बोला था तो मैं अंग्रेजी भाई उमेश जी प्लीज पुट ऑन योर माइक। उमेश कुमार जी सर फुल स्क्रीन कर देंगे प्लीज। ये फुल स्क्रीन का चक्कर क्या है यार, ये कैसे? आपका पावर पॉइंट में राइट साइड बॉटम में माइनस साइन का, गो टू स्लाइड व्यू सर, गो टू स्लाइड व्यू। नहीं नहीं, माइनस साइन का बगल में है सर, बगल में एक डब्बा है सर, बॉक्स। एग्जैक्टली राइट सर ओके। नाउ इसमें मुझे दिक्कत होगी, एक पहले मैं तुमसे ये बात करना चाहता था पहले कि टेंडर की रिक्विजिट क्या है जो वैलिड टेंडर कोई माना जाएगा। पहली चीज की जो ऑफर आएगा वो अनकंडीशनल होगा, जो ऑफर किया जाएगा वो प्रॉपर प्लेस टाइम एंड फॉर्म में किया जाएगा, मतलब जिस तरह से मांगा गया है ऑफर उसी तरह से देना पड़ेगा। मस्ट कंफॉर्म टू टर्म्स ऑफ ऑब्लिगेशन, जो उस टेंडर में लिखा है उन नियमों की मान्यता होगी, इसीलिए वो टेंडर वैलिड होगा, अदरवाइज वो इनवैलिड हो जाएगा। द पर्सन बाय होम टेंडर इज मेड मस्ट बी एबल एंड विलिंग टू परफॉर्म द ऑब्लिगेशन, मतलब जो आदमी ऑफर दे रहा है वो केपेबल है उस काम को करने के लिए, तभी वो ऑफर दे। देयर मस्ट बी रीजनेबल अपॉर्चुनिटी फॉर इंस्पेक्शन, मतलब जो ऑफर देने जा रहा है उसको पूरा अधिकार है कि क्या काम उसे करना है उसके बारे में वो इंस्पेक्शन कर सकता है। टेंडर मस्ट बी मेड टू द प्रॉपर पर्सन एंड इट मस्ट बी ऑफ द फुल अमाउंट। टेंडर जो अधिकारी टेंडर बुला रहा है उसी के पास देना पड़ेगा, और पूरा काम जो बताया गया है उसका टेंडर होगा। ये नहीं हो सकता कि आप आधे काम का टेंडर दें तो वो आपका टेंडर जो है वो वैलिड नहीं माना जाएगा।
समझ में आई आपके बात? अब चलते हैं हम वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्या चीज है, एसेंशियल्स ऑफ अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। मैं इसे फुल स्क्रीन कर देता हूं। देयर शैल बी एन एग्रीमेंट प्रीसीडिंग टू द कॉन्ट्रैक्ट, देयर शैल बी एन एग्रीमेंट इंटेंट टू क्रिएट अ लीगल रिलेशनशिप। मतलब कि जो भी करार होगा वो लीगली वैलिड होगा, मतलब कानूनी मान्यता उसको प्राप्त होगी। फ्री एंड जेन्युइन कंसेंट, जो करार दोनों पार्टियों के बीच में किया जाएगा उसमें फ्री एंड जेन्युइन कंसेंट होगी दोनों पार्टियों के बीच में। पार्टीज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट, और वो उन लोगों के बीच में होगा जो कॉम्पिटेंट होंगी कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट करने में। लॉफुल कंसिडरेशन, यहाँ पे ये लॉफुल कंसिडरेशन क्या चीज है वो समझ लीजिए। हम कॉन्ट्रैक्टर से काम कराते हैं और काम कराने के बाद उसे पैसा देते हैं। दो ही टर्म में भारत सरकार पैसे देती है, या तो तनख्वाह के फॉर्म में देती है या कॉन्ट्रैक्ट के फॉर्म में देती है। तो जो कंसिडरेशन वर्ड का यहाँ मतलब है पैसा देना, तो जो कंसिडरेशन दिया जा रहा है कॉन्ट्रैक्टर को वो कानूनी तौर पे मान्य है। वैसे भारत सरकार को कोई, भारत सरकार किसी को पैसे नहीं देती, बट अगर काम करा के वो पैसे दे रही है तो दैट इज अ लॉफुल कंसिडरेशन। वो अवैध कंसिडरेशन नहीं है, वो वैध कंसिडरेशन है। लॉफुल ऑब्जेक्ट, जो काम कराया जा रहा है वो लॉफुल है। एग्रीमेंट नॉट डिक्लेयर्ड वॉइड और इलीगल, जो एग्रीमेंट जो कि कानूनी तौर पे अमान्य होगा वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा। सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, जो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा गया है वो बिल्कुल अक्षरशः सत्य माना जाएगा। पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, जो कॉन्ट्रैक्ट ले रहा है और जो दे रहा है उसके बीच में पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस है। और नेसेसरी लीगल फॉर्मेलिटीज, जो सारी लीगल, अब इसको अगर आप अपने विवाह से जोड़ के देख लें तो विवाह में देखिए, विवाह से पहले एग्रीमेंट होना चाहिए, इंटेंट टू क्रिएट लीगल रिलेशनशिप होनी चाहिए, फ्री एंड जेन्युइन कंसेंट होनी चाहिए, पार्टीज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए, लॉफुल कंसिडरेशन होना चाहिए। तो जो लोग यहाँ बैठे हुए हैं और अपनी पत्नी को खाना खिलाते हैं और साड़ी दिलाते हैं वो सब उसका लॉफुल कंसिडरेशन है, कोई एहसान नहीं करते हैं आप उसके ऊपर। लॉफुल ऑब्जेक्ट, परिवार जो है वो लॉफुल ऑब्जेक्ट है, और अगर आपकी शादी एक जगह पहले हो चुकी है तो ये आपका एग्रीमेंट जो है वो सब अमान्य मान लिया जाएगा। इसलिए जो लोग दूसरा विवाह करने की सोच रहे हो वो ध्यान से पढ़ें इसे। सर्टेनिटी ऑफ मीनिंग, दैट मीन्स विवाह के बाद आप दोनों पति पत्नी कहलाएंगे। पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस, मतलब दोनों पति पत्नी धर्म निर्वहन करने के योग्य हैं। और नेसेसरी लीगल फॉर्मेलिटीज, आप सब मंडप में बैठेंगे या चर्च में जाएंगे या निकाह पढ़ेंगे तो वो सारी लीगल फॉर्मेलिटीज, तो जो कुछ आपके विवाह में हो रहा है वो यहाँ कॉन्ट्रैक्ट में भी हो रहा है, वही एसेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। सर फ्री एंड जेन्युइन कंसेंट में, फ्री एंड जेन्युइन कंसेंट मतलब कि आपके ऊपर कोई दबाव नहीं था जब आपने विवाह किया था, आपके ऊपर कोई दबाव नहीं था, मतलब दोनों पार्टियों के ऊपर, भारत सरकार के ऊपर और जिसने कॉन्ट्रैक्ट दिया है उसके ऊपर कोई किसी प्रकार का दबाव नहीं है। समझ में आई आपके बात? ओके सर, ओके। एक्सक्यूज मी सर। हाँ बोलिए बोलिए सर। सीरियल नंबर 4, पार्टीज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट, मैंने जिसका मैंने क्रेडेंशियल ठीक हो। हाँ, जिसका क्रेडेंशियल ठीक हो। अब आपकी शादी हो गई है, पार्टीज को 18 साल से कम में जो विवाह करेगा उसका विवाह जो है अवैध हो जाएगा। पार्टीज नॉट कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट, समझ में आए? तो पार्टीज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट वो होगा जो काम करने के योग्य हो। पता चले कि वो काम करता है घास काटने का और उसने दे दिया सिग्नलिंग का कॉन्ट्रैक्ट, मिल चला गया सिग्नलिंग के कॉन्ट्रैक्ट में, तो कैसे होगा? इसीलिए तो सिविल इंजीनियरिंग के कॉन्ट्रैक्टर हमारे यहाँ नहीं आते और हमारे यहाँ के कॉन्ट्रैक्टर उनके यहाँ नहीं जाते, जब तक कि पार्टीज कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट की कंडीशन वो फुलफिल ना कर लें। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसीलिए बनाया गया है कि उसको जांचने के लिए कि भाई ये कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट है भी कि नहीं है। चले सर आगे। ओके सर, थैंक यू। अच्छा, अब एक और बात मुझे आपके साथ करनी है। ये जो जितने कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह होते हैं ये भारत सरकार और स्टेट गवर्नमेंट दोनों जो हैं
इसकी पावर हमें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से मिलती है, आर्टिकल 299 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। देखिए लिखा हुआ है आर्टिकल 299 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ऑथराइजेस द गवर्नमेंट टू एंटर इनटू कॉन्ट्रैक्ट फॉर एनी पर्पस सब्जेक्ट टू मोड एंड मैनर प्रोवाइडेड बाय इट। मतलब हम लोग ऐसे ही नहीं कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नर ऑफ अ स्टेट हम लोग कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकते हैं। इसलिए सक्षम अधिकारी जो है कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट करने के लिए अधिकारी होते हैं। ये पावर हमारे पास आर्टिकल नंबर 299 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन से आती है। दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वहां लिखा हुआ है कि आर्टिकल नंबर 299 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पढ़िएगा तो उसमें दूसरे पैरा में लिखा हुआ है कि जो अधिकारी कॉन्ट्रैक्ट करेगा वही उसके लिए उत्तरदायी होगा। ये नहीं होगा कि वो फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कर रहा है तो प्रेसिडेंट उत्तरदायी हो गया या गवर्नर उत्तरदायी हो गया, ऐसा नहीं है। वो अधिकारी जो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नर ऑफ अ स्टेट वो ही उत्तरदायी होगा फॉर द एग्जीक्यूशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। तो जो आप गलती करेंगे उसकी सजा आप ही को मिलेगी, वो राष्ट्रपति महोदय और गवर्नर महोदय को नहीं मिलेगी। ये आर्टिकल 299 के पैरा 2 में लिखा हुआ है, ठीक है। चले आगे, बात समझ आई? बात समझ आई? अच्छा सर, अच्छा एक चीज मैंने शुरू में बोली नहीं, आज का जो हम लोगों का लेक्चर है वो बेसिकली वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट है। बहुत तरह के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं भारतीय रेल में, जैसे आपके स्टोर्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, जैसे आपके ऐश हैंडलिंग कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, लोडिंग अनलोडिंग कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, बट उन सारे कॉन्ट्रैक्ट की हमसे कोई लेन देन नहीं होता, इसलिए हम लोग बेसिकली वर्क एग्जीक्यूशन वाले कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं। और ये वर्क एग्जीक्यूशन वाले कॉन्ट्रैक्ट जो भी होते हैं उन्हें हम कहते हैं वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट। तो आज जो हम लोग बातचीत कर रहे हैं वो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा अब चलिए, ये तो मैंने आपको बताया कि व्हाट इज अ टेंडर, व्हाट इज एन एग्रीमेंट, व्हाट इज एन कॉन्ट्रैक्ट एंड व्हाट आर देयर इंटर रिलेशनशिप एंड वैलिड टेंडर क्या होगा और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, इसके बारे में मैंने आपके साथ चर्चा की। ये भी बताया आपको कि 299 आर्टिकल 299 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वो आर्टिकल है जहां से हमें पावर मिलती है टू एग्जीक्यूट अ कॉन्ट्रैक्ट फॉर एंड ऑन बिहाफ ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नर ऑफ अ स्टेट। अब हम लोग भारतीय रेल में, कोई बता सकता है मुझे कितनी तरह के टेंडर्स होते हैं आपके वर्क टेंडर में? कोई मुझे बताएगा कि कितनी तरह के टेंडर्स होते हैं कौन इसमें? वन टेंडर, सिंगल टेंडर, लिमिटेड टेंडर। हाँ, और बेसिकली थ्री टेंडर्स होता है सर। थ्री टेंडर्स, ओपन टेंडर सर, लिमिटेड टेंडर, सिंगल टेंडर। अच्छा, और ग्लोबल टेंडर नहीं होता है? ग्लोबल टेंडर सर, ग्लोबल टेंडर इज आल्सो ओपन टेंडर सर। ग्लोबल टेंडर होता तो है ना, इट्स एन ओपन टेंडर, अग्रीड, बट इट इज अ ग्लोबल टेंडर सर। Sir, nowadays, all the tenders are actually opened by through internet. That is also equivalent to sir global tender. No. वो ठीक है. No, but then other firms are not asked to come and participate in it. वो global tender का ये मतलब नहीं है कि अगर वो internet पे हो रहा है तो वो global tender हो गया ना? उसकी eligibility criteria उस ढंग से नहीं बनी होगी कि उसमें बाहर के लोग आके participate कर जाएं. जब आपको कोई वैश्विक टेक्नोलॉजी चाहिए, जैसे मान लीजिए अभी हमारा डिपार्टमेंट जो है ETCS लेवल 2 की बात कर रहा है, तो ETCS लेवल 2 एक वैश्विक टेक्नोलॉजी है, विश्व में कहीं कहीं अवेलेबल है, भारत के पास अवेलेबल नहीं है। और इसको इम्प्लीमेंट करने के बहुत डिफरेंट तरीके हैं। कुछ लोग रेडियो पे करते हैं, कुछ लोग OFC पे करते हैं, कुछ लोग बेलाइसिस पे करते हैं। तो ऐसे टेंडर के लिए जब हम टेंडर करते हैं तो हम ओपन टेंडर करते हैं।
ठीक है, मेरे ख्याल से आप सबका विवाह जो है वो ग्लोबल टेंडर में नहीं हुआ था, क्योंकि ये जो है आपने किसी विश्व सुंदरी से विवाह नहीं किया है, आपने सबने भारतीय स्त्री से विवाह किया है, तो आपका किसी का ग्लोबल टेंडर नहीं हुआ था। जब आप हिंदुस्तान के अंदर टेंडर करना शुरू करते हैं फॉर ओपन, तो देन इट इज कॉल्ड एज ओपन टेंडर। अब आप हमें आप में से कोई मुझे बता सकता है कि लिमिटेड टेंडर क्या हो सकता है? कुछ फिक्स एजेंसीज रहती है सर। नहीं नहीं, मैं देखो, मैं तो बड़े ये इसकी आवाज बहुत, घर की आवाज गूंज रही है इसमें। नहीं नहीं, लिमिटेड तो है। आप अनिल कुमार मिश्रा जी, कमल जी आप म्यूट कीजिए माइक, प्लीज म्यूट योर माइक, ऑल ऑफ यू प्लीज म्यूट योर माइक। अच्छा, कोई मुझे बताएगा कि कोई एग्जांपल, विवाह का एग्जांपल देके कोई मुझे बता सकता है कि लिमिटेड टेंडर कभी कहां हुआ था? हेलो, जनरली तो लिमिटेड टेंडर हम लोग करते हैं जो स्टोर टेंडर में होता है। नहीं नहीं, मैं तो टेंडर की बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं तो तुम्हारी शादी की बात कर रहा हूँ। शादी में लिमिटेड टेंडर कहाँ होता है? क्या जी? सॉरी सर। नहीं, बोलो शरार सर। लिमिटेड एंगेजमेंट होती है सर। ना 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 ना, लिमिटेड टेंडर का कंसेप्ट शादी से जोड़ के बताओ मुझे, कहाँ हुआ है वो टेंडर? किसी ने भी कैटरर को जो खाने का हम लोग, नहीं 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 नहीं, मैं तो आपकी केटरर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके विवाह की बात कर रहा हूँ कि आपके विवाह में लिमिटेड टेंडर कब हो सकता है? सर, शादी से पहले एंगेजमेंट? ना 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 ना, आप ना बिल्कुल सर, तीन चार लड़की देखे लेकिन एक लड़की के जो सबसे सूटेबल का उसको शादी करना है। अच्छा, वो लिमिटेड टेंडर हो गया? वाह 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 वाह, क्या बात है। वो लिमिटेड टेंडर हो गया मतलब तुम चार से शादी करने के मूड में हो? नहीं सर, चार लेकिन शादी है कुछ सर। सन्स ऑफ किंग्स सर। ना ना ना, ये कौन बोल रहा है, ये किसी कौन बोल रहा है सर? इन सन्स ऑफ किंग्स में सर, उनको जो शादी करनी होती है सर, तो अपने जो जितने किंग हैं सर, तो मतलब उसी रात जाने में ही करनी पड़ती है सर। वो ओपन नहीं है सर, और नहीं नहीं है वो। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। आप ये देखिए, क्या नाम है, ब्रिटेन का जो राजघराना है उसमें शादी हुई है, वो कोई राजघराने में नहीं हुई है, वो बाहर हुई है। इन ओल्ड समय सर, इन ओल्ड इन इंडिया सर? ना ना, अब मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूँ। इसका एग्जांपल है जो हमारी रामचरितमानस में सीता स्वयंवर हुआ था। सीता स्वयंवर जब हुआ था तो उसकी पहली कंडीशन जो थी वो ये थी कि विश्व भर के राजा बुलाए जाएंगे, उसमें कोई एसएनटी ऑफिसर और सत्यनारायण तुम्हें और मुझे नहीं बुलाया गया था, उसमें सारे राजा बुलाए गए थे। तो पहली जो कंडीशन है लिमिटेड टेंडर की, वो ये है कि आपके पास एक लिस्ट होनी चाहिए। उस समय राजाओं की लिस्ट बनी थी, उस लिस्ट को क्या कहते हैं हम? उस लिस्ट को कहते हैं अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स। तो लिमिटेड टेंडर जो होता है वो सीता स्वयंवर, आप याद रखिएगा कि जब भी आप लिमिटेड टेंडर की बात कहेंगे तब सीता स्वयंवर की बात होगी, मतलब वहां एक अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर होगी, तभी उसमें से बुलाए जाएंगे लोग। तो सीता स्वयंवर में अगर आप देखें तो राजाओं की लिस्ट थी। एनलिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर बोला जा सकता है सर? किसे? एनलिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर्स। एनलिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर्स, आपकी ऐसा बोला जा सकता है सर? नहीं, एनलिस्टेड क्या है? अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ एम्पैनल्ड, एम्पैनल्ड, एम्पैनल्ड कॉन्ट्रैक्टर। नो नो नो, उसकी उसका वर्ड है अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स। एनलिस्टेड आप जो बोलना चाहिए बोलिए, लेकिन जो टेक्निकल वर्ड है वो अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स है, और इसका अप्रूवल भी एक विशेष तरीके से होता है। ये ऐसे नहीं हो जाता कि आपने किसी को बुलाया और कह दिया कि ये एनलिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर है, ना। उसकी एक कमेटी बनती है, उसके क्रेडेंशियल्स बुलाए जाते हैं, उसको उस वर्क के लिए उसकी भी कैटेगरीज होती है, ए बी सी डी। सुब्रत घोष साहब, आपने सवाल पूछा था? यस सर।
समझ में आया? तो ये जो आप कह रहे हैं कि वो सिर्फ एनलिस्टेड कह देना काफी नहीं है, वो अप्रूव्ड लिस्ट में होना जरूरी है और उसका चयन होना चाहिए। अप्रूव्ड लिस्ट बनाते समय वो बाकायदा उसको कंसिडर करके उसमें उसका नाम डाला जाना चाहिए। एनलिस्टेड तो बहुत तरह से हो सकता है कि ठीक है हमने वहां काम किया था तो हम एनलिस्टेड कॉन्ट्रैक्टर, नहीं वो नहीं मान्य होगा। लिमिटेड टेंडर के लिए अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर होना बहुत जरूरी है। और एक बात और सुन लीजिए कि अगर आप उसकी भी कई कैटेगरीज हैं, ए बी सी डी कैटेगरीज हैं, डी कैटेगरी लेसर वैल्यू की, सी कैटेगरी उससे ऊपर वैल्यू की, बी कैटेगरी उससे ऊपर वैल्यू की, ए कैटेगरी उससे ऊपर वैल्यू की। और एक और चीज, एसएनटी डिपार्टमेंट में लिमिटेड टेंडर नहीं हो पाता है क्योंकि बहुत सारी जोनल रेलवे में अप्रूव्ड लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स नहीं होती। समझ में आई आपके? सो दैट इज द लिमिटेड टेंडर। अब चलते हैं सिंगल टेंडर। सिंगल टेंडर क्या होता है भाई? कोई एक सिंगल फार्म को दिया जाता सर। हाँ, लेकिन विवाह में सिंगल टेंडर क्या होता है? हाँ, किसने बोला ये आंसर किसने दिया मुझे? राहुल धर ने। राहुल धर साहब एंड सुनील भारती साहब, दोनों ने मुझे आंसर दिया है लव मैरिज। बिल्कुल सही कहा है आपने। बट एक चीज ध्यान रखिएगा, मैं इसको इसलिए इससे कोरिलेट करता हूं क्योंकि इसके कुछ मीनिंग है। लव मैरिज जब आप कहते हैं तो लव मैरिज में होता क्या है कि इट इज अ सिंगल टेंडर, नो डाउट लव मैरिज इज अ सिंगल टेंडर। नाउ जैसे लव मैरिज में आपकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है क्योंकि उसके बाद माँ बाप कहते हैं तुम जानो, तुम्हारी तुमने किया तुम भुगतो जो भी कुछ गड़बड़ हुई। इसी तरह से सिंगल टेंडर में भी जब आप एक पार्टी को सिलेक्ट करते हैं तो उसमें भी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक स्टेप हायर पहुंच जाती है, मतलब वो जनरल मैनेजर के पास पहुंच जाती है। तो कुछ भी गड़बड़ होने से जूते वहां भी पड़ते हैं और कुछ भी होने से लव मैरिज में भी आपको जूते पड़ते हैं। तो आप ध्यान रखिएगा कि सिंगल टेंडर इज अ क्वाइट डेंजरस सिचुएशन बोथ इन मैरिज एज वेल एज इन टेंडर्स। सो प्लीज बी वेरी वेरी केयरफुल वाइल इन्वाइटिंग सिंगल टेंडर्स। अग्रीड? हो गया सर? सो मैंने अभी आपको क्या बताया? मैंने बताया नंबर ऑफ टाइप ऑफ टेंडर्स, ग्लोबल टेंडर। जब आपको विश्व सुंदरी से विवाह करना हो तो ग्लोबल टेंडर करिए, विश्व की कोई टेक्नोलॉजी लानी हो तो ग्लोबल टेंडर करिए, जब भारत की सुंदरी से विवाह करना हो तो आप ओपन टेंडर करिए, और अपने मतलब हिंदुस्तानी लड़की से विवाह करना हो तो ओपन टेंडर कीजिए, और कोई हिंदुस्तानी काम कराना हो तो ओपन टेंडर कीजिए। जब आपको विशेष तरह के कॉन्ट्रैक्टर को बुलाना हो तो आप लिमिटेड टेंडर कीजिए, मतलब आप सीता स्वयंवर कीजिए और आपके पास अप्रूव लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर्स होनी चाहिए। और जब आपके पास कोई उपाय ना हो कि कोई बाढ़ आ गई, कोई कुछ हो गया और आपको सिंगल टेंडर करना हो, मतलब वही एक कॉन्ट्रैक्टर है जो उस तरह का कार्य कर सकता हो, तो उसे आप सिंगल टेंडर कहते हैं। ठीक है सर? हाँ जी सर। ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ये अप्रूव लिस्ट चेंज होता रहता है? हाँ बिल्कुल चेंज होता रहता है। यस, अप्रूव लिस्ट हमें चेंज होता रहता है। आई डोंट नो कि आपकी जोनल रेलवे में अप्रूव लिस्ट बनी है कि नहीं बनी है, लेकिन अगर बनी है तो आप लिमिटेड टेंडर कर सकते हैं, अदरवाइज लिमिटेड टेंडर आप नहीं कर सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अच्छा चलिए अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। चला जाए भाई आगे थोड़ा। जी सर प्लीज प्रोसीड सर। अच्छा ठीक, आप लोग मुझे रोक के सवाल पूछने के लिए बिल्कुल फ्री हैं, मैं बिल्कुल आराम से सब सवालों का जवाब दूंगा और कोई चिंता घबराने की कोई जरूरत नहीं है। और ये ध्यान रखिएगा कि टेक्निकल काम तो ठीक है, अगर यहां गलती हो गई तो आपको बड़ी मुसीबत झेलनी पड़ेगी, इसलिए आप जो है जो भी मैं बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुनते चलिए। अच्छा गिव मी टू मिनट्स, आई एम शेयरिंग विथ यू समथिंग, उसको शेयर कर दूं फिर मैं आपके साथ बात करता हूं।
Just give me 2 minutes. ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है ये, और इसको हाईलाइट कर दिया है। अच्छा, जब आपका विवाह होता है तो सबसे पहला क्या काम होता है, आप कोई बता सकता है मुझे? कार्ड छपता है सर? नहीं जी, सबसे पहले कार्ड नहीं छपता है जी, गलत बता रहे हैं आप मुझे। बताइए सबसे पहला काम क्या होता है? लड़की ढूंढते सर? नहीं, सबसे पहले आपका बायोडेटा बनता है और आपका बायोडेटा पब्लिश किया जाता है। पहले जमाने में पेपर में होता था, या आपके जो लोग होते थे मामा चाचा वो बताते थे। अब चूंकि कंप्यूटर आ गया है, इसलिए जो है आपका वो हो जाता है, कंप्यूटर पब्लिश हो जाता है। सेम काम लगन, नहीं, सबसे पहले आपका बायोडेटा पब्लिश होता है, और यही काम टेंडरिंग में भी सबसे पहले किया जाता है। टेंडरिंग में क्या, और उस काम को क्या कहते हैं? नोटिस फॉर इनविटेशन ऑफ टेंडर, और इट इज नोन एज टेंडर नोटिस। अब आप पैरा 5 पढ़िए ध्यान से। टेंडर नोटिस मस्ट बी ड्रॉन वेरी केयरफुली, इंडिकेटिंग द नेम ऑफ द वर्क, ब्रीफ पर्टिकुलर्स, एस्टिमेटेड कॉस्ट, अर्नेस्ट मनी फॉर्म, द डेट एंड प्लेस ऑफ सेल ऑफ टेंडर पेपर्स, द लास्ट डेट एंड टाइम ऑफ सेंडिंग द डिपॉजिटिंग द टेंडर पेपर्स इन टेंडर बॉक्स, द टाइम एंड डेट ऑफ ओपनिंग ऑफ टेंडर एंड क्वालिफिकेशन ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर। अब आप एक बात समझिए कि जो पहला डॉक्यूमेंट बनता है आफ्टर सैंक्शनिंग ऑफ एस्टिमेट फॉर कॉलिंग अ टेंडर इज नोन एज नोटिस फॉर इन्विटेशन ऑफ टेंडर और टेंडर नोटिस। अब इस टेंडर नोटिस में क्या क्या चीज होनी चाहिए? ये क्या भाई, किसकी आवाज है मुझे? वीके सिंह राजेश जी प्लीज म्यूट योर माइक। राजेश जी प्लीज म्यूट योर माइक। ओके सर, डन सर, प्लीज प्रोसीड सर। Now, tender notice, when you are drawing the tender notice, then you should give the name of the work clearly. There should be no mistake in that. Now, if I correlate with your matrimonial ad, do not give your brother's name when you are floating this thing for... Kaun mujhse baar baar Mrityunjay Kumar is requesting for the to annotate the shared content. Why do you want to annotate this? So the first thing is that your name of the work should be clearly given. Then brief particulars should be given. Brief particulars means brief description of the work. Now you have to give another thing, that is the estimated tender value. Now how do you have calculate the estimated tender value? Can anybody tell me? Can anybody tell me that what is the, how do you have the estimated tender value? I hope all of you must have seen the schedule of work in one or the other time, and that is the first column says description of item, second column says unit, third column says total number of items to be executed, then unit rate, and then the amount. Now please understand that while preparation of schedule of work, the first item is description of item. This should be done with great care. You cannot make a mistake while having the description of item, because description of item, if you make a mistake, then you may not be able to ask the contractor. आप contractor से ये कह नहीं पाएंगे कि आप जो है मुझे इस तरह से करके दीजिए ये काम, क्योंकि जो लिखा है वही मान्य है। इसलिए आप जो है जब description of item देंगे तो वो बहुत important है,
कितना काम कराना है। यहाँ पे जो सुपरवाइजर्स हैं वो ये ध्यान रखें कि जो ये नंबर ऑफ वर्क, नंबर ऑफ यूनिट दी गई है कि कितना काम कराना है, दैट शुड बी मेजर्ड इन द फील्ड वेरी वेरी करेक्टली। अगर मान लीजिए कि ये आपने ज्यादा कर दिया तो आपकी टेंडर की हर चीज बदल जाएगी, अगर आपने इसे कम कर दिया तो भी इस आपके टेंडर की हर चीज बदल जाएगी। वो आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि आपका ये मेजरमेंट ऑफ क्वांटिटीज ये कितना इंपॉर्टेंट है। और यूनिट रेट जो है ये आपके LARs पे एक्सेप्टेबल है, मतलब जो आपके एरिया में लास्ट तीन लेटेस्ट वर्क होंगे उन वर्क को लेके उनका एवरेज करके आप ये यूनिट रेट निकालेंगे, विच इज द लास्ट एक्सेप्टेड रेट, और उसके बाद अमाउंट बनाएंगे, और अमाउंट बनाने के बाद आप उसकी सारे आइटम्स की टोटलिंग कर देंगे और वो आपको दे देगा क्या, एस्टिमेटेड टेंडर वैल्यू। ठीक है क्या भाई, बात समझ आई कि नहीं समझ आई? सर एक्सक्यूज मी सर, हाँ पूछिए सर, काइंडली LAR को एक बार काइंडली बता दीजिए क्या है। LAR जो है वो जो आपके डिवीजन में लेटेस्ट तीन वर्क हुए होंगे उनमें से इस आइटम का रेट निकाल के उनका एवरेजिंग करना पड़ता है। मतलब अगर मान लीजिए रेट L1, L2 और L3 है तो L1 प्लस L2 प्लस L3 अपॉन 3, मिनिमम 3 रेट्स लेके उसको आप कैलकुलेट करेंगे तब आप यूनिट रेट निकाल पाएंगे। ठीक है समझ आई भाई या दोबारा okay, सवाल? So, वो LAR होगा। अच्छा यहाँ पे एक चीज मैं बताए दे रहा हूँ, अभी वेस्टर्न रेलवे में कुछ झंझट चल रही है, इन्होंने SOR बना लिया है और इनके यहाँ टेंडर SOR पे फ्लोट हो गया है, बट वहां पे कुछ गड़बड़ हो गई है, इसलिए वहां पे भी ये कहा जा रहा है कि आप LAR से ही रेट कैलकुलेट कीजिए ना कि SOR से। तो वो अभी मुझे उसका लेटेस्ट हाल नहीं पता लग पाया है कि क्या है, बट आपकी सुविधा के लिए आप सिर्फ LAR से रेट कैलकुलेट कीजिए तो बेटर रहेगा। ठीक है, पहले से प्रीडिफाइंड रेट नहीं है सर क्या मटेरियल का सर, उसे पहले से प्रीडिफाइंड रेट रहे से LAR के अनुसार सर इसको डिफाइन करना पड़ेगा। प्रीडिफाइंड रेट उमेश कुमार जी, वही तो मैं कह रहा हूँ कि जो आपकी पिछले टेंडर्स में जो रेट्स आए हैं वो प्रीडिफाइंड रेट्स ही हो गए आपके। ओके सर, समझ में आई? तो वो बट ये ध्यान रखिएगा कि जो लेटेस्ट तीन टेंडर हो उन्हीं से लीजिए, अगर आपके पास है तो आप अपने यहां से लीजिए, नहीं तो आपके बगल वाले डिवीजन से लीजिए, नहीं तो उसके बगल वाले डिवीजन से लीजिए। क्योंकि ये मत करिएगा कि आप टेंडर कर रहे हैं ईस्टर्न रेलवे में और रेट ले रहे हैं वेस्टर्न रेलवे का या NF रेलवे का, ये गड़बड़ मत कर दीजिएगा, नहीं तो आपके टेंडर को फाइनलाइज होने में बहुत दिक्कत आ जाएगी। हेलो सर, हाँ सर, टेंडर अगर लास्ट थ्री टेंडर बहुत पुराने हो तो रेट में सर फर्क नहीं पड़ेगा? नहीं, तब आपको उसको एनुअली आपको वो रेट बढ़ाना पड़ेगा ऑन दी होलसेल प्राइस इंडेक्स एटसेट्रा एटसेट्रा, उसका फॉर्मूला है और उसको आपको उस ढंग से बढ़ा के आपको लाना पड़ेगा। अगर आपकी आपकी डिवीजन में बहुत पुराना है तो आप बगल वाले से डिवीजन से ले सकते हैं जिनका लेटेस्ट हो, लेकिन ये मत करिएगा कि दूसरी किसी जोनल रेलवे से लेटेस्ट लेके डाल दीजिए, बिकॉज ज्योग्राफिकल कंडीशन बदल जाने पे रेट बदल जाते हैं। क्योंकि NF रेलवे में हो सकता है वो कॉस्ट ज्यादा हो बनिस्बत की है, रेफरेंस के लिए तो कुछ डालना पड़ता है सर कि कहां पे कुछ किया गया, कुछ नया वर्क रहता है। नहीं, अगर कहीं अवेलेबल नहीं है तब आप ले सकते हैं, लेकिन अगर मान लीजिए रूटीन वर्क है, अब जैसे इसमें जो अगर आप पहला आइटम पढ़िए कि फैब्रिकेशन एंड फिक्सिंग ऑफ रिले रैक, ये तो मतलब SNT डिपार्टमेंट का बहुत पुराना आइटम है, तो ये तो हरी जोनल रेलवे का अपना रेट अवेलेबल है। हाँ सर, लेकिन जैसे कुछ इक्विपमेंट या कुछ असेट्स जो है अपने को पहली बार मंगाने हैं जो अदर रेलवे ने मंगाए हैं, हाँ तो आप उसका या तो आप किसी अदर रेलवे से ले लीजिए, नहीं तो बजटरी कोटेशन मंगा लीजिए। एक आपका बजटरी कोटेशन वाला सिस्टम भी है कि आप मंगा लीजिए दो तीन फर्म से कि भाई कितना रेट दोगे इस काम का जो नया टाइप का है, तो उस हिसाब से आप रेट डिसाइड कर सकते हैं। इस फुल फॉर्म सर कभी रेट ले सकते हैं क्या है कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट का? हाँ बिल्कुल ले सकते हैं, अगर आपकी जोनल रेलवे का है तो बिल्कुल, आपके डिवीजन का है तो बिल्कुल ले सकते हैं। Yes,
बट कोशिश करिए कि वो सारे रेट्स आपके उसके हो तो बेहतर होगा, तो टेंडर फाइनलाइज करने में आसानी हो जाती है। सर इफ वी हैव डिफेक्टिव मटेरियल्स एंड वी वांट टू रिपेयर देम एंड इफ एनी रेट इज नॉट अवेलेबल इन डिवीजन और जोन आल्सो देन व्हाट शुड आई गो फॉर रिपेयर ऑफ दैट आइटम्स। नहीं नाउ अब ये किसने पूछा है, उमेश कुमार ने पूछा है? Yes, sir. आप एक बात बताइए, आपको रिपेयर कराना है तो रिपेयर जो है वो टेंडरिंग से क्यों करा रहे हो? मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि रिपेयर का काम टेंडरिंग से क्यों हो रहा है। सर हमारे सेक्शन में सर 48 वोल्ट चार्जर है सर, उसका एसएमआर वगैरह सर जो है अमराजा का था सर, तो उसका एसएमआर सर काफी सर वो खराब हो गया सर। ओके, हमारे पास लिमिटेड स्टॉक बचा हुआ है सर, तो उसको हमको रिपेयर कराना है सर, और उसके लिए सर रेट नहीं मिल रहा है सर, तो और उसके लिए स्पेशल एक दो एजेंसी ही बनाता है सर। हाँ। तो उसके लिए सर जाना पड़ेगा, उस एजेंसी को हम डायरेक्ट तो दे नहीं सकते हैं सर उसको। आप एस एम आर जो है आई पी एस की बात कर रहे हैं? तो आई पी एस तो एक मिनट, आई पी एस तो सारे के सारे एमसी में ऑलरेडी दिए हुए हैं। तो आप आईपीएस नहीं सर, हमारे जो टेलीकॉम आइटम है सर, जो एफटीएम और जो हमारे मक्स है सर, जो उसके लिए जो बैटरी है चार्जर से 48 वोल्ट सर, वो एसएमआर बेस्ड है सर। वो एसएमआर जब सर उसका जो खत्म हो गया सर, मान लिया कुछ ही बचा हुआ है, उसको रिपेयर करना है, हमको ठीक करना है, उसका रेट तो सर मार्केट में अवेलेबल है, कि रिपेयर करके क्या मतलब, एक एसएमआर को रिपेयर करने का हमें कितना कॉस्ट हमको पे करना है? तो कितनी क्वांटिटी है तुम्हारे पास कि तुम्हें टेंडर फ्लोट करना पड़ जाएगा? लेकिन तुम्हारे पास तब भी रिपेयर का, रिपेयर की वैल्यू कितनी होगी? लाख दो लाख रुपया होगी, इससे ज्यादा थोड़े होगी। कोटेशन नंबर जितनी भी अमाउंट होगी सर, हेलो सर, जितनी भी अमाउंट होगी सर, चाहे लाख दो लाख, एक मिनट, अगर लाख दो लाख का मैटर है तो फिर उसका टेंडर करने की मेरे ख्याल से कोई आवश्यकता नहीं, उसका आप कोटेशन कर लीजिए। तो फिर हम जब कोटेशन करेंगे तो उसके लिए फिर डायरेक्ट हम एक एजेंसी को देंगे सर? नहीं, वो अभी मैं, एक मिनट रुक जाओ, अभी जब मैं कोटेशन के बारे में बात करूंगा तब मैं तुम्हें उसके सारे डिटेल बता दूंगा कि कोटेशन में क्या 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 चीज देखनी पड़ेगी, लेकिन कि क्या कब कोटेशन करोगे और कब टेंडर करोगे वो भी ध्यान रखना पड़ेगा तुम्हें। ठीक है, मैं अभी जब लेक्चर के अंत में आऊंगा तो टेंडर्स के बाद मैं जो है कोटेशंस के बारे में भी बात करूंगा। ठीक है, एसओआर क्या है? ओके सर, एसओआर फुल फॉर्म सर? एसओआर का मतलब है शेड्यूल ऑफ रेट्स, जो कि हर जोनल रेलवे में हर आइटम का बेसिकली 3 साल में रिवाइज होना चाहिए, बट कुछ जोनल रेलवे ने बनाया है, कुछ जोनल रेलवे ने नहीं बनाया है, इसलिए ये बड़ा कंफ्यूजन वाली स्थिति है। इसलिए अच्छा, अभी वेस्टर्न रेलवे में जो कंफ्यूजन शुरू हुआ वो एसओआर वर्सेस एलएआर हुआ, तो कंस्ट्रक्शन ने कहा कि एलएआर पे ही टेंडर होना चाहिए, और बेसिकली रेलवे बोर्ड के सर्कुलर्स भी एलएआर को कहते हैं, तो इसलिए शेड्यूल ऑफ रेट्स हर जोनल रेलवे हर आइटम का इशू करता है, जिसे हम एसओआर कहते हैं, और ये इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में भी होता था, होता है। ठीक है, थैंक यू सर। अब चलते हैं आगे, और अब फिर मैं आपके साथ चलता हूं कि अभी तक मैं जो आपके साथ शेयर कर रहा था वो कर रहा था शेड्यूल, अब मैं आपके साथ फिर से जो चीज शेयर करना चाहूंगा वो करना चाहूंगा जो मैंने आपके साथ पहले शेयर किया था, दैट इज द टेंडर नोटिस मस्ट बी ड्रॉन वेरी, देखिए अभी तक मैंने आपकी आपकी शादी का मैट्रिमोनियल एड दे रहा हूँ मैं, इसलिए टेंडर नोटिस ही बन रही है अभी तक मैं आगे नहीं गया हूँ, इसलिए आप लोग कृपा करके ध्यान रखिएगा कि अगर आपने अपने विवाह की टेंडर नोटिस गलत बना दी तो सब गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए आप टेंडर नोटिस बनाते समय, अभी मैं कहाँ तक पहुँचा था, एस्टिमेटेड कॉस्ट कैसे निकलेगी वो मैंने शेड्यूल दिखा के आपको बताया, और ये बताया कि अगर आप उसमें क्वांटिटी गलत कर देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, और अगर आप उसमें रेट गलत कर देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, और कैसे गड़बड़ हो जाएगी वो मैं अब आपको धीरे धीरे एक एक स्टेप करके समझाता हूँ कि कैसे गड़बड़ हो जाएगी। अब इसमें एक अगला आइटम है अर्नेस्ट मनी एंड इट्स फॉर्म। अब आप कोई बता सकता है कि आजकल अर्नेस्ट मनी जो है वो कितनी होती है?
और अर्नेस्ट मनी क्यों होनी चाहिए? 5% से है सर। अर्नेस्ट मनी जो होता है 2% होता है 1 करोड़ तक, परसेंट 1 करोड़ के ऊपर। क्या चीज? और मैक्सिमम 1 करोड़ 2% यस सर, देन 5.5% नहीं, और जो मैक्सिमम 1 करोड़ तक हो सकता है। मुझे सुनाई नहीं पड़ रहा है, मुझे आप कृपा करके बताइए कि अर्नेस्ट मनी कितना होता है? 5% सर। उमेश कुमार जी आपने 5% कहा मुझसे? यस सर, यस सर। गलत है, बिल्कुल गलत है, ऐसी गड़बड़ मत करिए भाई, ऐसी गड़बड़ मत करिए। अच्छा अर्नेस्ट मनी हम करते किस लिए है यार, ये तो बता दो मुझे, अर्नेस्ट मनी दिया क्यों जाना चाहिए? चेक द अर्नेस्टनेस ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर, अर्नेस्टनेस ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर। तो विवाह के, विवाह से अगर आप जोड़िए तो जो जिसका मतलब मिठाई का डब्बा जो आपके पास आता है ना, वो अर्नेस्ट मनी होता है। पर्सन हु इज कीन फॉर अर्नेस्ट मनी 2%, पीजी सर 5% होता है सर। हाँ अर्नेस्ट मनी, अब ये पढ़ लीजिए, ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। अर्नेस्ट मनी इज 2% ऑफ द एस्टिमेटेड टेंडर वैल्यू फॉर द वर्क कॉस्टिंग अप टू ₹1 crore एंड 2 lakh प्लस 0.5% ऑफ द अमाउंट ऑफ एक्सेस ऑफ 1 crore फॉर वर्क कॉस्टिंग मोर देन 1 crore सब्जेक्ट टू अ मैक्सिमम ऑफ 1 crore। मतलब अर्नेस्ट मनी आप 1 करोड़ से ज्यादा कितने का भी टेंडर हो आप नहीं ले सकते हैं। मैक्सिमम अर्नेस्ट मनी 1 करोड़ हो सकती है। 1 करोड़ तक के टेंडर की अर्नेस्ट मनी 2% होगी। 1 करोड़ से ऊपर के टेंडर की अर्नेस्ट मनी 2 lakh प्लस 0.5% ऑफ द एक्सेस अमाउंट होगी, और मैक्सिमम अर्नेस्ट मनी जो है वो 1 करोड़ हो सकती है। ठीक है, सो अब अगर आप देखिए ध्यान से कि अगर अर्नेस्ट मनी आपने, अगर आपने क्वांटिटी गलत कर दी तो आपकी टोटल टेंडर वैल्यू, एस्टिमेटेड टेंडर वैल्यू गलत हो जाएगी, और अगर आपने रेट गलत कर दिए तो आपकी तब भी टोटल एस्टिमेटेड टेंडर वैल्यू गलत हो जाएगी, और अगर वो गलत हो गई तो आपकी अर्नेस्ट मनी भी गलत हो जाएगी। ठीक है, इज दैट ओके सर? एक्सक्यूज मी, हाँ पूछिए सर। ये नो बेनिफिट ऑफ एसीएम टू रजिस्टर्ड कॉन्ट्रैक्टर्स लास्ट लाइन, मतलब ये नहीं है कि इसमें, इसका ये मतलब है कि आप जो है, जो रजिस्टर्ड कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो स्टैंडिंग अर्नेस्ट मनी का कोई, एक स्टैंडिंग अर्नेस्ट मनी भी होती है, ठीक है, लेकिन वो ओपन टेंडर वगैरह में एप्लीकेबल नहीं होती, वो आपको सेपरेट डालना पड़ता है। वो जिन टेंडर्स के लिए अलग होती है वो अलग होती है, मतलब स्टैंडिंग अर्नेस्ट मनी कुछ एक पर्टिकुलर टाइप के टेंडर्स के लिए होती है, वो इसके लिए अवेलेबल नहीं होती है, जो आपके डिस्क्रीट टेंडर्स होते हैं वो लिखा हुआ है। नो बेनिफिट ऑफ स्टैंडिंग अर्नेस्ट मनी टू रजिस्टर्ड कॉन्ट्रैक्टर्स, कि मतलब उन्होंने एक बार स्टैंडिंग अर्नेस्ट मनी जमा कर दी कुछ, तो वो सोच लिया कि वो अर्नेस्ट मनी हो गई, वो ऐसा नहीं होता है। इट इज डिपेंडेंट अपॉन द वैल्यू ऑफ द टेंडर, सो हेंस दैट बेनिफिट इज नॉट पास्ड ऑन टू दिस, राइट? SEM means standing earnest money. टेंडर में सर लिमिटेड टेंडर में earnest money होता सर? क्या चीज सर? लिमिटेड टेंडर में earnest money दिया जाता सर? बिल्कुल देना पड़ेगा, सब में देना पड़ेगा, ओपन लिमिटेड सिंगल सब में earnest money देना पड़ेगा। उसका एक रीजन है, मैं अभी आपके साथ जब थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा तो आपको बताऊंगा कि क्या रीजन है उसको क्यों करना चाहिए earnest money। बिकॉज अर्नेस्ट मनी बिकम्स अ पार्ट ऑफ द सिक्योरिटी डिपॉजिट, तो आप सिक्योरिटी डिपॉजिट को वेव नहीं करते हैं, इसलिए आप अर्नेस्ट मनी तो लेते ही है ना, चाहे वो लिमिटेड टेंडर हो, चाहे ओपन टेंडर हो, चाहे सिंगल टेंडर हो, आपके पास सिक्योरिटी डिपॉजिट तो रहती ही है ना। सिक्योरिटी डिपॉजिट तो रहती है, लेकिन सर अर्नेस्ट मनी तो हम लोग डिवीजन में कुछ तो सर प्रोविजन है नहीं अभी। क्या चीज सर? मैं प्रयागराज डिवीजन से बोल रहा हूँ। किस डिवीजन से? तो सर जो जितना भी लिमिटेड टेंडर यहाँ होता है सर, यहाँ पर कोई ईएमडी का प्रोविजन नहीं दिया जाता सर। किस प्रयागराज डिवीजन में सर? तो उसमें क्या उन्होंने अर्नेस्ट मनी नहीं ली है? नहीं सर, जितना भी लिमिटेड टेंडर होता है सर
अर्नेस्ट मनी तो सर किसी में नहीं लेते, बट सिक्योरिटी डिपॉजिट लेते हैं सर। तो वो तो हो सकता है फिर शायद आपके यहाँ जोनल रेलवे का कोई अलग नियम बनाया गया हो कि उन्होंने अर्नेस्ट मनी ना लेके, लेकिन सिक्योरिटी डिपॉजिट तो आप तब लेंगे जब आप दोनों जब आपका काम शुरू हो जाएगा। सिक्योरिटी डिपॉजिट सर? नहीं नहीं, सिक्योरिटी डिपॉजिट आप कब ले लेते हैं सर? बिफोर जो उनको पीओ देने से पहले ले लेते हैं, जो पीओ जो वो जनरेट करते हैं। तो मतलब आप 5% पूरा ले लेते हैं अर्नेस्ट मनी, सॉरी सिक्योरिटी डिपॉजिट? सिक्योरिटी डिपॉजिट यस सर, यस सर, पूरा बिफोर यू एग्जीक्यूट द कॉन्ट्रैक्ट? यस सर। हाँ तो ठीक है, तब भी वो वही काम होता है बेसिकली। अर्नेस्ट मनी इसलिए लिया जाता है कि अच्छा लिमिटेड टेंडर में हो सकता है आपके यहाँ ये नियम बनाया गया हो कि जब चूंकि वो लिमिटेड टेंडर है और अप्रूव लिस्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्टर है तो अर्नेस्ट मनी का को वेव ऑफ कर दिया गया हो, ऐसा डिफरेंट जोनल रेलवेज में डिफरेंट प्रैक्टिसेस एक्सेप्टेड है। तो वो ठीक है, आपके यहाँ ऐसा हो रहा है तो कोई गलत नहीं है, बट बिफोर इशूइंग द LOA यू विल हैव टू हैव द मनी इन योर हैंड, वरना वो कॉन्ट्रैक्टर भाग जाएगा तो उसको तो हमारे ऊपर हमारे पास तो कोई कंट्रोल ही नहीं रह जाएगा। राइट सर, ठीक है। अच्छा अब मुझे आपके साथ तो ये अर्नेस्ट मनी की बात हो गई, अब मैं फिर आपके साथ फिर आता हूं। द डेट एंड प्लेस ऑफ सेल ऑफ अर्नेस्ट मनी क्लियर हो गया ना? किसी को कंफ्यूजन था 5% नहीं है, 2% है और 2.5% है, और मैक्सिमम अर्नेस्ट मनी 1 करोड़ हो सकती है। द डेट एंड प्लेस ऑफ सेल ऑफ टेंडर पेपर्स, ये अब कोई बहुत बड़ी बात नहीं रहेगी क्योंकि जिस दिन आप जो है वेबसाइट पे होस्ट करते हैं उस दिन जो है आपका वो डिसाइड हो जाता है कि डेट एंड प्लेस ऑफ सेल ऑफ टेंडर पेपर्स एंड द लास्ट डेट एंड टाइम ऑफ सेंडिंग एंड डिपॉजिटिंग द टेंडर पेपर्स इन द टेंडर बॉक्स। अब टेंडर बॉक्स की कोई मतलब नहीं है क्योंकि ई टेंडरिंग हर जगह होने लगी है। द टाइम एंड डेट ऑफ ओपनिंग ऑफ टेंडर्स, ये जो है वो भी अब बहुत ज़्यादा वैलिडिटी उसकी नहीं रहेगी क्योंकि जैसे जिस समय आपका टाइम ख़त्म होता है उसके तुरंत बाद आपको कंपैरेटिव स्टेटमेंट दिख जाता है वेबसाइट पे, तो वो आपका टेंडर ओपन हो जाता है। अब इसमें एक लास्ट लाइन लिखी हुई है, क्वालिफिकेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्टर दैट इज नोन एज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। और ध्यान रहे कि अभी तक मैंने सिर्फ आपका वो बनाया है, टेंडर नोटिस ही बन रही है और कुछ नहीं हो रहा है। तो अब आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मैं एक चीज आपको बताना चाहता हूं, बट ये अब मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। देखा आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया? हेलो, इज इट विजिबल? उमेश कुमार जी, यस सर, इट इज विजिबल सर। अच्छा, ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आप लोग थोड़ा धैर्य बनाए रखिएगा क्योंकि ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो हिस्टोरिक मैं बता रहा हूं, ये आज की डेट में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है और इसमें मैं बहुत धीरे धीरे चलूंगा क्योंकि ये आज की डेट में बहुत बदल गया है। लेकिन कुछ जोनल रेलवे आज भी इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को यूज कर रही है और कुछ नहीं यूज कर रही है, वो आप रिस्पेक्टिव जोनल रेलवे से पूछ के काम करिएगा। इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का पहला पार्ट है, शुड हैव कंप्लीटेड इन द लास्ट 3 financial year, दैट इज द करेंट ईयर एंड 3 previous financial years, एटलीस्ट 1 similar single work फॉर अ मिनिमम वैल्यू ऑफ 35% ऑफ द एडवर्टाइज टेंडर वैल्यू। मतलब अगर कोई 1 करोड़ का टेंडर है तो टेंडरर ने 1 work 35 lakh, 1 similar single work, और सिमिलर सिंगल वर्क का मतलब ये है कि OFC का कोई काम करने के लिए आया तो वो सिग्नलिंग को सिमिलर वर्क नहीं बता सकता, और सिग्नलिंग में कोई गया तो वो OFC को सिमिलर सिंगल वर्क नहीं बता सकता। ये सिमिलर कौन डिफाइन करता है? सिमिलर सिंगल वर्क इज डिफाइंड बाय योर रिस्पेक्टिव प्रिंसिपल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, और उनकी लिस्ट रहती है कि इस वर्क के लिए ये सिमिलर सिंगल वर्क है, उस वर्क के लिए वो सिमिलर सिंगल वर्क है, और उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए? 35%। कितने दिनों में? इन लास्ट 3 financial year, दैट मींस करंट ईयर एंड प्रीसीडिंग 3 financial year। दूसरा जो क्राइटेरिया है वो है टोटल कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट रिसीव्ड इन द लास्ट 3 year एंड करंट फाइनेंशियल ईयर शुड बी अ मिनिमम ऑफ 150% ऑफ द एडवर्टाइज टेंडर वैल्यू। मतलब अगर 1
करोड़ का टेंडर है, तो उस बंदे के उसमें पिछले 3 साल और करेंट ईयर में उसके पास 1.5 करोड़ रुपया आया होना चाहिए, तभी जो है वो इस क्राइटेरिया को फुलफिल करेगा। अच्छा, यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, ये पुराना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देना जरूरी है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आया कैसे था, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आया था सुधीर चंद्रा कमेटी के फॉर्मेशन के बाद। तो अब यहाँ पे ये पढ़ लीजिए कि सिमिलर सिंगल नेचर वर्क विल बी डिफाइंड बाय पीएचओडी ऑन ओपन लाइन एंड द नॉमिनेटेड सीईसीएसटी इन द कंस्ट्रक्शन, इट इज टू बी स्ट्रिक्टली फॉलोड इन केस ऑफ एनी डिविएशन और मॉडिफिकेशन इन द लिस्ट ऑफ सिमिलर नेचर ऑफ वर्क प्रायर अप्रूवल ऑफ पीएचओडी नीड्स टू बी टेकन। ठीक है, तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है ये हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में था, आज की पर उसमें स्थिति में ये नहीं है। ठीक है, इसके बाद नवंबर 2018 में एक जब जीसीसी नई इशू हुई तो सर, हाँ जी सर, इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सर, उसमें जो एजेंसी शुड बी वर्क इन शुड बी वर्क वंस इन लास्ट 3 इयर्स और इन एवरी ईयर सर? नहीं नहीं, लास्ट थ्री इयर्स यार, करंट ईयर एंड लास्ट 3 ईयर, एवरी ईयर की बात नहीं कर रहा हूं मैं। मतलब सर कि वो अगर लास्ट 3 ईयर या करंट ईयर में सिर्फ एक बार वो काम किया होगा तो सर कि वो हर एक ईयर में उसको उतना परसेंट काम करना होगा तब एलिजिबल होगा? हाँ, 35% मतलब पिछले 3 साल में, ऐसा नहीं कि कभी भी उसने 35% का काम किया वो वैलिड हो जाएगा, नहीं, पिछले 3 सालों में उसने एक वर्क सिमिलर सिंगल वर्क 35% का किया होना चाहिए। ओके सर, ठीक है। अच्छा, लेकिन ये मैंने बताया है सिर्फ हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव के लिए, जो मैं अब बता रहा हूँ वो भी अभी बदल गया है, उसको भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ। आप पहले, मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से, पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने वो बताया, दूसरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, ये आप, ये मैंने आपके साथ ये ये देखिए, ये जो नवंबर 2018 में जो जीसीसी इशू हुई थी, जनरल कंडीशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, उसमें जो एक वर्क था 35% का इन द लास्ट 3 ईयर, उमेश कुमार जी आपने पूछा था सवाल अभी मुझसे, उसको ध्यान से पढ़िए। अब द टेंडरर मस्ट हैव सक्सेसफुली कंप्लीटेड एनी ऑफ द फॉलोइंग ड्यूरिंग लास्ट 7 ईयर्स एंडिंग लास्ट डे ऑफ द मंथ प्रीवियस टू द वन इन विच टेंडर वॉज इन्वाइटेड। मतलब अगर मान लीजिए कि जून में आपने टेंडर इन्वाइट किया है, तो 31 मई से प्रिसीडिंग 7 ईयर्स पे उसने क्या किया होना चाहिए, 3 सिमिलर वर्क कॉस्टिंग नॉट लेस देन एन अमाउंट इक्वल टू 40% ऑफ द एडवर्टाइज टेंडर वैल्यू, 2 सिमिलर सिंगल वर्क ऑफ द costing not less than the amount of equal to 50% of the advertised tender value and 1 similar work costing not less than the amount of 80% of the advertised tender value। ये भी आज के दिन में currently applicable नहीं है, ये मैं आपको सिर्फ historical perspective बता रहा हूँ, पहले क्या था बाद में क्या हुआ इसके बाद अभी और बताता हूँ आपको। और financial eligibility आप देखिए, the tenderer must have received contractual payment in previous 3 financial year and current financial year up to date of opening of tender at least 150% of the advertised tender value। इसको वही रखा गया है जो पहले था, 150% ही रखा गया है, और अब ये कह दिया गया up to the date of opening of tender। ठीक है, but ये भी applicable आज की date में नहीं है। ये जो सितंबर 2019 में एक जीसीसी फिर रिवाइज हुई, और वो जीसीसी कुछ और कहती है, वही करंट अब मैं आपके साथ वो शेयर कर देता हूं जो अब आप देखें कि जो मैंने आपको पहले बताया था कि 7 साल में 40% ऑफ द एडवर्टाइज टेंडर वैल्यू, 50% और 80%, वो बदल के क्या हो गया है,
three similar works each costing not less than amount equal to 30% of the advertised tender value. Two similar works costing not less than amount equal to 40% of the advertised tender value. And one similar work costing not less than the amount equal to 60% of advertised tender value. ठीक है? So, ये latest eligibility criteria है जो September 2019 की GCC में published है. But कुछ zonal railways को इसमें इसके utilization में difficulty हो रही है. इसलिए उन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया है और अपने जनरल मैनेजर से उन्होंने पुरानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मान्य कर रखा है और इसमें भी जो फाइनेंशियल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो वही है. द टेंडर मस्ट हैव रिसीव्ड द कॉन्ट्रैक्चुअल पेमेंट ऑफ द प्रीवियस थ्री फाइनेंशियल ईयर एंड करंट फाइनेंशियल ईयर अप टू डेट ऑफ ओपनिंग ऑफ टेंडर एटलीस्ट 150% ऑफ द एडवर्टाइज्ड टेंडर वैल्यू. द टेंडर शैल सबमिट सर्टिफिकेट टू दिस इफेक्ट व्हिच मे बी ड्यूली अटेस्टेड certificate from the concerned department, client or audited balance sheet duly certified. So, आज की डेट में eligibility criteria ये है. Excuse me sir. Sir, ये जो sir ये GCC कौन तय करते हैं? Railway board. Railway board करता है. उसके बारे में भी अभी मैं आपके साथ थोड़ी सी चर्चा करूँगा. आप sir थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिए. मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ मैं आपको सब उसकी जो क्या कहते हैं की होते हैं ना आंसर्स के वो मैं दे देता हूँ ताकि आप लोग ज्ञानवान हो जाइए और आपकी सब समझ में आ जाए कि कैसे चीजें चल रही हैं. सर ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है सर इसमें कुछ जो इसका स्लैब कुछ फिक्स है क्या सर कि इसके लिए जो है ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये रहेगा और इसका कुछ है क्या सर इसका स्लैब कुछ फिक्स है क्या? नहीं नहीं वो कह रहा है ना द टेंडरर मस्ट हैव सक्सेसफुली कंप्लीटेड एनी ऑफ द फॉलोइंग ड्यूरिंग लास्ट 7 इयर्स. पिछले 7 साल में कॉन्ट्रैक्टर ने ये किया होना चाहिए वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है. मैं ये बोल रहा हूँ सर सपोज अगर 10 लाख का टेंडर हो सर 10 लाख या 20 लाख का तो उसमें भी एप्लीकेबल होगा सर ये? नहीं उसमें आप चाहिए तो ये ले लीजिए. मैंने जब आपको दिखाया था एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का उसमें 50 लाख से नीचे वाले टेंडर में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये वाला मान्य रखना जरूरी नहीं है लेकिन अगर आप चाहिए तो ये रख सकते हैं नहीं तो आप अपना भी बना के रख सकते हैं उसमें कोई आपको परेशान नहीं करेगा. सर जीसीसी बोलिए सर जीसीसी रेलवे के लिए अलग है और पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए सेम है? नहीं जीसीसी रेलवे इशू करती है फॉर एंटायर इंडियन रेलवे. बाकी अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन अपनी जीसीसी बनाते हैं. हमारी जीसीसी अलग बनती है. रेलवे की जीसीसी है ये जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट बनाता है जो एप्लीकेबल टू ऑल डिपार्टमेंट ऑफ इंडियन रेलवे फॉर वर्क कॉन्ट्रैक्ट. और सवाल सर वन मोर थिंग सर. हाँ पूछिए सर. ये फाइनेंशियल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में 150% एक्चुअली रिसीव होना चाहिए. कभी कभी ऐसा हो सकता है सर फिजिकल प्रोग्रेस होती है सर बिकॉज ऑफ पॉसिटिव फंड्स रिसीव नहीं हो पाते हैं सर रिसीविंग एक्चुअल रिसीविंग नहीं हो पाते. नहीं वो आप उसको नहीं मानेंगे. अच्छा उसको नहीं मानेंगे क्योंकि वो कब रिसीव होगी कब नहीं रिसीव होगी आप क्या किसी के विश्वास पे थोड़े कर सकते हैं. नहीं सर बड़ा क्लियर लिखा है द टेंडरर मस्ट हैव रिसीव्ड कॉन्ट्रैक्चुअल पेमेंट्स इन द प्रीवियस थ्री फाइनेंशियल ईयर एंड करंट फाइनेंशियल ईयर. Then receiving actual receiving may be beyond his control due to paucity of the funds from the railway sir. How is that possible? So, wo criteria. Dekhe, it's a very very difficult thing for anybody to say this. Yes sir. अगर आपके पास marks नहीं हैं तो आपका admission नहीं होगा. अच्छा अच्छा. अगर आप उसको कोई leeway दे रहे हैं तो फिर आप अपनी risk पे दे रहे हैं. कल को कोई अगर उठा दे अगर सत्यनारायण तुम ही पूछ रहे हो ना ये सवाल. जी अगर मान लो कोई कल को ये सवाल उठा दे कि सत्यनारायण की इस कॉन्ट्रैक्टर से दोस्ती थी इसलिए सत्यनारायण ने कहा कि वो पॉसिटिव ऑफ फंड को हम एक्सेप्ट करते हैं व्हाट आंसर विल सत्यनारायण गिव? यस सर सही है सर. इट विल बी अ डेफिनेटली अ विजिलेंस केस अगेंस्ट यू. यस सर. सो आई विल नॉट एज इरिसेट आई विल नॉट से दैट यू कैन हैव एनीथिंग बट इफ यू वांट टू डू एनीथिंग ऑफ दिस काइंड You are free to do with the risk involved. Okay, sir. I cannot tell you these kind of things ki jisme tum ye socho ki main bol dun ki sir ye to gadbad ho gayi ab to kya karun. Yes sir. Sahi hai sir. Nahi kuch trainees bhi puch rahe hai sir isliye pucha sir. Okay sir. Theek hai good.
सवाल पूछने में मुझे कोई पर अच्छा तो अब हम लोग जो है फिर उसी अभी तक हम लोग जो है देखिए फिर हम उसी आइटम नंबर 5 पे आ गए कि अब मैंने आपको इसमें क्वालिफिकेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्टर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया है तो अब ये टेंडर नोटिस फुलफिल हो गई। अब आप थोड़ा सा हंसी मजाक कर लूं आप अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जब आपने अपना विवाह किया होगा तो लिखा होगा ना कि कॉन्वेंट एजुकेटेड एंड गृह कार्यों में दक्ष वगैरह वगैरह सब लिखा होगा तो वही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ एप्लीकेबल है और यहाँ पे उसको फाइनेंस के टर्म में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो अब जो है 7 साल में 30% के 3 वर्क 40% के 2 वर्क और 60% का 1 वर्क ये वैलिड है लेकिन कुछ रेलवेज ने अभी तक इसे मान्य नहीं किया। आप चेक कर लीजिए कि आपकी जोनल रेलवे में क्या हुआ है। अच्छा अब ये टेंडर नोटिस बन के पब्लिश हो गई कोई मुझे ये बता सकता है कि आज के दिन में टेंडर नोटिस का टेंडर नोटिस कितने दिन के लिए वो होनी चाहिए पब्लिश होनी चाहिए और उसकी क्या क्या अहमियत है बता सकते हैं कोई? ट्वेंटी वन डे सर है 21. कैसे पता कैसे पता 21 डेज? ये देखिए ये भारत सरकार का सर्कुलर है लेटेस्ट टेंडर नोटिस सफिशियंट नोटिस पीरियड शैल बी गिवन फॉर द सबमिशन ऑफ टेंडर विच इन केस ऑफ द लार्ज वर्क शुड नॉट बी लेस देन 21 डेज। द अबव प्रिस्क्राइब्ड टेंडर नोटिस पीरियड मे बी रिड्यूस्ड फ्रॉम 21 डेज इन द एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंसेज इन कंसल्टेशन विद प्रिंसिपल फाइनेंशियल एडवाइजर फॉर टेंडर्स वैल्यूड अप टू एंड इंक्लूडिंग 2 करोड़ Invited through e-tendering, the tender notice period can be reduced up to 14 days in consultation with associate finance. ठीक है? For work in remote locations or specialized nature or amount of higher than 50 crore, adequate tender notice period not less than 21 days should be given for the preparation to the potential bidders in order to ensure competitive and well-informed bidding. The tender validity period shall be kept 3 times the tender notice period. However, the tender validity period in case of self-certification of credential will continue to be as per the railway board itna. The minimum tender notice period shall be, ye sawal mujhse pichle class mein kisi ne pucha tha, ye dhyan rakhiyega. Ki ab paper mein tender publish hone ki utni manyata nahi hai. The minimum tender notice period shall be reckoned from the date of tender published. In e-tendering website, the publication in newspaper will continue as per the present practice and the effective date of tender notice will be the date of uploading on e-tendering website. Is that okay? Class. Ramdayal Mishra ji, kuch bolenge? Sir, thoda Hindi mein samjhaiye sir, kuch log pooch rahe sir. Hindi mein samjhaun? कुछ मोर पॉपुलर देखिए जो टेंडर नोटिस जो है वो अच्छा ये चलिए क्लास में कोई मुझे बताएगा कि जब आप लोग की विवाह का एडवर्टाइजमेंट जाता है मैट्रिमनी साइट पे तो वो कम दिन के लिए जाना चाहिए कि ज्यादा दिन के लिए जाना चाहिए? क्यों भाई ज्यादा दिन के लिए और सर मोर क्यों ज्यादा दिन के लिए जाना चाहिए ज्यादा ऑफर मिलेगा ज्यादा अच्छी लड़कियां देखने को मिलेंगी है ना यही मिलेगा सर ज्यादा चॉइस मिलेगा तो इसलिए टेंडर नोटिस का पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप टेंडर नोटिस पीरियड को कम कर देंगे तो उतने ही कम लोग उसे देख पाएंगे तो आपको बेस्ट ऑफर नहीं मिल पाएगा। इसलिए जो भारत सरकार का मतलब भारतीय रेल का जो लेटेस्ट सर्कुलर है कि जो बड़े वैल्यू के टेंडर्स हैं उनका तो आपको मिनिमम 21 दिन रखना ही रखना है उससे कम कर नहीं सकते
लेकिन अगर मान लीजिए 2 करोड़ तक का टेंडर है और आप ई टेंडरिंग से उसको इनवाइट कर रहे हैं, तब आप टेंडर नोटिस पीरियड 14 दिन तक ले जा सकते हैं, और वो भी एसोसिएट फाइनेंस की संस्तुति पे, अदरवाइज नहीं। अगर फाइनेंस मना कर दे कि 2 करोड़ का टेंडर भी आप का नोटिस पीरियड रिड्यूस कर दीजिए, तो आप रिड्यूस नहीं कर सकते हैं। दूसरी चीज, जो मिनिमम नोटिस पीरियड कब से गिना जाएगा, जिस दिन वेबसाइट पे टेंडर अपलोड कर दिया जाएगा उस दिन से मान लिया जाएगा कि 21 दिन का पीरियड दिया जाना चाहिए बिफोर ओपनिंग ऑफ टेंडर। तो ये सवाल किसी ने पूछा था कि सर पेपर वाली डेट, मैंने कहा पेपर वाली डेट आज की डेट में वैलिड नहीं मानी जाती, ठीक है। तो अब आप ये समझिए कि मैंने आपको टेंडर नोटिस बता दिया, टेंडर नोटिस के ड्यूरेशन बता दिया, और सर प्लीज एक्सप्लेन आइटम नंबर 3 सर। द टेंडर वैलिडिटी पीरियड शैल बी केप्ट 3 times द टेंडर नोटिस पीरियड। मान लीजिए टेंडर नोटिस पीरियड 21 दिन का है, तो आप जो है उसको 63 दिन का वैलिडिटी नॉर्मल टेंडर में दी जाएगी। हाउएवर ये जो सेल्फ सर्टिफिकेशन ऑफ क्रेडेंशियल है, वो रेलवे बोर्ड की एक पॉलिसी है, वो आप लोगों से मतलब नहीं है, छोड़ दीजिए उसको। वो 8/2/2018 को एक लेटर इशू हुआ है जहाँ सेल्फ सर्टिफिकेशन ऑफ क्रेडेंशियल्स है, उसकी वैलिडिटी थोड़ी वैरी हो जाती है, बट जो नॉर्मल टेंडर्स हैं उनकी 3 times ऑफ दैट मीन्स 63 दिन की वैलिडिटी, जो आप पहले 90 दिन की करते थे वो अब 63 दिन की हो जाएगी, ठीक है। ओके सर। अच्छा, अब मैं आपके साथ, तो ये हो गया, लेकिन अभी तक में एक इम्पॉर्टेंट बात नहीं हुई है कि ये तो सब हो गया। अब इसको मैं स्टॉप शेयरिंग करता हूँ और लेट मी गो टू सम मोर थिंग। अब आपने इतनी मेहनत करके ये सब बना दिया है, तो अब इसको बेचा जाना है। बिना बेचा बेचे तो हो नहीं सकता ये कार्यक्रम की लोगों तक पहुँच जाए। तो अब आप लोग एक चीज बनाते हैं, पहले डॉक्यूमेंट, टेंडर डॉक्यूमेंट बनाते हैं, और टेंडर डॉक्यूमेंट में क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं वो आप देख लीजिए कि वो उसका पार्ट क्या होता है। तो मैं आपके साथ शेयर कर दे रहा हूँ, वो ये है कि डॉक्यूमेंट फॉर्मिंग द इंटीग्रल पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट, द कंडीशंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, द स्पेसिफिकेशन, प्लान ड्राइंग, शेड्यूल ऑफ आइटम्स, एग्रीमेंट फॉर्म्स, इंस्ट्रक्शन टू टेंडर्स एंड टेंडर फॉर्म एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें बनके एक टेंडर डॉक्यूमेंट बनता है। इस टेंडर डॉक्यूमेंट की एक कॉस्ट होती है, बिना कॉस्ट के कोई चीज भारत सरकार देती नहीं है, और वो टेंडर की कॉस्ट जो है वो क्या होती है, अभी तक ये रिवाइज नहीं की गई है, बट अभी जो है जो स्थिति है वो ये है कि वर्क कॉस्टिंग अप टू 5 lakh इज 1000, वर्क कॉस्टिंग अबव 5 lakh टू 20 lakh टू 2000, 20 lakh टू 50 lakh 3000 एटसेट्रा एटसेट्रा। सो जब आप ई टेंडरिंग में भी टेंडर डाउनलोड करते हैं तो आपको ये पैसा पे करना पड़ता है, तभी आपके लिए वो टेंडर खुलता है और तभी आप उसको भर पाते हैं। तो दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, अर्नेस्ट मनी और ये टेंडर की कॉस्ट, ये आपको टेंडर भरते समय जमा करनी पड़ती है, ठीक है, अग्रीड सत्यनारायण। हेलो, यस सर, यस सर, बोलिए। बिना पे किए मतलब टेंडर पढ़ नहीं सकते आप? नहीं, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। पढ़ तो लीजिए, आई डोंट नो आजकल क्या किया इन्होंने, पढ़ने का तो शायद अलाउ कर भी दें, लेकिन भर नहीं सकते आप बिना इसको दिए। पढ़ना तो रीड ओनली मोड में, पता नहीं इनके पास है कि नहीं टेक्नोलॉजी, मैंने देखा नहीं है, लेकिन आप भर नहीं सकते जब तक आप ये पैसा जमा नहीं कर देंगे। ओके सर, पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, क्योंकि आप ये ध्यान रखिए जब आप कागज में टेंडर लेते थे तो आप ये जाके कैश एंड पे ऑफिस में जमा करते थे, वो रसीद लाते थे, तब वो बड़ा बाबू आपको टेंडर देता था भरने के लिए। तो इसलिए जो है आपको ये पैसा तो मैंडेटरी जमा करना पड़ेगा। फिक्स्ड इन ओवर इंडियन रेलवे ऑल जोन्स? हाँ हाँ, ये पैसा बराबर है सब जगह, यही है, कहीं भी फर्क नहीं है। अच्छा, ये अभी तक मैं जो कर रहा था, अभी तक मैं आपके साथ जो बात कर रहा था वो कर रहा था कि इनविटेशन ऑफ टेंडर, तो लेकिन अभी तक मैंने आपके साथ फाइनलाइजेशन की बात नहीं की।
अभी मैंने सिर्फ टेंडर इनवाइट किया है, तो ये टेंडर आ गया, आप लोगों ने सबने ई टेंडरिंग में इसको भर दिया। भरने के बाद जिस दिन इसकी ओपनिंग हुई उस दिन आपको क्या हुआ, आपके सामने कंपैरेटिव स्टेटमेंट आ गया बनके कि भाई इतने टेंडरर्स ने पार्टिसिपेट किया है, और इसमें जो है कंपैरेटिव स्टेटमेंट ये है आज की डेट में, ठीक है। अब फाइनलाइजेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, क्यों भाई? कोई बोलेगा कि हर आदमी नेगोशिएशन है, नेगोशिएशन कर लेगा सीधे, टेंडर कमिटी सर फॉर्म होगा, टेंडर कमिटी इतनी जल्दी फॉर्म हो जाएगा? अभी तो टेंडर आया है सर, पहले टेंडर ओपन होगा, टेंडर तो ओपन हो गया है टेंडरिंग में, जिस रात को, जिस रात को आपका टेंडर का लास्ट डेट होता है उसके एक मतलब इमीडिएटली उसका कंपैरेटिव स्टेटमेंट पब्लिश हो जाता है आजकल, तो टेंडर तो ओपन हो गया। अब क्या किया जाए? अच्छा, मेरा क्लास से एक सवाल है कि व्हाट डू यू मीन बाय फाइनेंस वेटिंग एंड फाइनेंस कंकरेंस? क्लास मुझे एक सवाल का जवाब दे, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन वेटिंग एंड कंकरेंस? सीडी अग्रवाल जी, हेलो, कंकरेंस से काम करने के लिए फाइनेंस अवेलेबल है नहीं है वो लेना पड़ता है, और वेटिंग क्या होती है भाई? बिल्कुल, और वेटिंग जो होता है सर, वेटिंग क्या होता है? जो भी फिगर होगा उसी को दोबारा इसको चेक करते हैं सही फिगर है कि नहीं। हाँ, तो अब आप एक बार बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दिया है रविंद्र कुमार राउत जी, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। इसको हिंदी में समझिए तो फाइनेंस वेटिंग को कहते हैं वित्तीय सत्यापन, और फाइनेंस कंकरेंस को कहते हैं वित्तीय सहमति। वित्तीय सहमति जहां कहा जाता है वहां पे फाइनेंस आप अपना दिमाग लगा के आपके प्रपोजल को एग्जामिन करता है और उसके बाद उसकी कंकरेंस देता है, और सत्यापन में सिर्फ आपका कैलकुलेशन चेक करके वेट करके आपको दे देता है कि भाई आपने जो किया है वो ठीक है, कैलकुलेशन इज ओके। जैसे कि मैंने अभी पीछे उसमें आपको बताया था कि अगर आपको टेंडर नोटिस पीरियड 21 दिन से 14 दिन में ले जाना है तो वहां पे आपको फाइनेंस कंकरेंस चाहिए होगी, क्योंकि फाइनेंस अपना दिमाग लगा के कहेगा कि वेदर ये सही है भी कि नहीं सही है, तो उसे आप कहते हैं फाइनेंस कंकरेंस, जब फाइनेंस अपना दिमाग लगा के आपके प्रपोजल को ओके करता है, और जब आपका कैलकुलेशन सिर्फ करके दे देता है तब उसे आप क्या कहते हैं, आप सिर्फ उसे तब उसे कहते हैं फाइनेंस वेटिंग, ठीक है। कोई सवाल इस पे रामदयाल मिश्रा जी, एमके गौतम जी, आप बहुत चुपचाप बैठे हैं, कुछ नहीं कहीं, आपने कोई रिस्पांस नहीं दिया। हरेंद्र जी, अजय कुमार जी, जेई टी अंबाला, ब्रजेश कुमार जी जोधपुर, सर टेंडर भर ये एक्सेप्ट मतलब भरने के बाद पहले होता है, है वन बाय वन प्लीज सर, टेंडर भरने के बाद सर पहले वेटिंग होता है ना? हाँ। आपका सवाल मुझे स्टेज में वेटिंग होता है, किस स्टेज में वेटिंग होता है, कंकरेंस किस स्टेज में होता है सर? हाँ, अब आपने सवाल सही पूछा कि किस स्टेज में वेटिंग होता है, किस स्टेज में कंकरेंस होता है। तो अभी क्या हुआ, अभी आपका कंपैरेटिव स्टेटमेंट बन गया, कंपैरेटिव स्टेटमेंट के साथ आप एक स्टेटमेंट और बनाते हैं जिसे आप कहते हैं ब्रीफिंग नोट। ब्रीफिंग नोट में आप किसी टेंडरर की पूरी कंडीशंस वगैरह जो उसने डाली होती है उसको बना के
और आप उसको फाइनेंस को भेजते हैं फॉर वेटिंग, क्योंकि यहाँ पे जब टेंडर खुल गया है तो सिवाय कैलकुलेशन चेकिंग और जो उस टेंडरर ने लिखा है उसके अलावा कोई और चीज नहीं चेक होती, तो यहाँ पे फाइनेंस वेटिंग होती है। जब टेंडर खुल जाता है तो दो चीजें बनाई जाती हैं, कंपैरेटिव स्टेटमेंट एंड ब्रीफिंग नोट। कंपैरेटिव स्टेटमेंट और ब्रीफिंग नोट बनाने के बाद ये फाइनेंस को भेजा जाता है, फाइनेंस की वेटिंग होती है। फाइनेंस अब तो शायद ऑनलाइन होने लगी है फाइनेंस वेटिंग भी, इस समय फाइनेंस वेटिंग होती है। लेकिन जिस समय आप टेंडरिंग शुरू कर रहे होते हैं कि आप जब जिस समय कह रहे होते हैं कि इस वर्क को हम टेंडर से करवाएंगे, उस समय जो हो रहा होता है उस समय उसे आप कहते हैं टेंडर का फाइनेंस कंकरेंस हुआ है, क्योंकि उस समय फाइनेंस पूछता है कि इसका वैलिड एस्टिमेट कहाँ है, इसको आप इन हाउस क्यों नहीं करा सकते हैं डिपार्टमेंटल लेबर से, आप इसको कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू क्यों कराना चाहते हैं, आप इसको ओपन टेंडर से क्यों कराना चाहते हैं, वगैरह वगैरह तमाम सवाल फाइनेंस पूछता है बिफोर फ्लोटिंग ऑफ टेंडर। और इसकी कॉस्ट आपने जो बनाई है वो सही है कि नहीं सही है, LAR सही है कि नहीं सही है, वो सारी चीज़ें चेक होती हैं। वहाँ पे फाइनेंस जो है अपना दिमाग लगाता है और उस समय क्या होता है फाइनेंस कंकरेंस होता है। खुलने के बाद सिवाय सिर्फ कैलकुलेशन की चेकिंग होती है एंड दैट इज नोन एज फाइनेंस वेटिंग। कौन मुझसे ये सवाल पूछ रहा था, सुब्रत फ्रूट साहब? सर सर इट मींस टेंडर फ्लोट करने से पहले उनको फाइनेंस में उसको जो कंकरेंस के लिए पहले भेजना पड़ेगा ना सर? बिल्कुल भेजना पड़ेगा आपको, और खुलने के बाद आपको वेटिंग करानी पड़ेगी कि सब सही है, जो कैलकुलेशन दिया गया है वो सारा कुछ सही है। सर एक्चुअली में सर कंकरेंस और वेटिंग में डिफरेंस क्या है सर? अरे यही तो मैं इतनी देर से चिल्ला रहा हूँ। अच्छा चलिए, अनिल कुमार मिश्रा जी ने पूछा ना। जी सर। भाई कंकरेंस को मैं कह रहा हूँ वित्तीय सहमति। सहमति जब आप किसी चीज को देते हैं तो आप अपना दिमाग लगाते हैं। जब आपका लड़का कहता है कि पापा मुझे बैट चाहिए, तो आप कहते हैं ठीक है बेटा, ये जरूरत है कि नहीं है, इसका काम चाहिए चलेगा कि नहीं, पुराना वाला बैट कितने दिन हुआ, अच्छा वो बैट तुम अपने छोटे भाई को दे दो, ये सब कहते हैं ना आप। तो आप उसे क्या कर रहे हैं, फाइनेंस कंकरेंस कर रहे हैं, आप उसको वित्तीय सहमति दे रहे हैं कि हाँ भाई ठीक है अब तुम्हारा नया बैट आएगा। लेकिन अगर वो खरीद लाए और वो कहे कि पापा ये 300 रुपए का बैट है या 3000 का बैट है और इसका पैसा दे दीजिए, तो आप कहेंगे अच्छा बेटा अब तो तुम खरीद ही लाए, अब दिमाग लगाने की तो कुछ नहीं, ठीक है तुम चेक कर लिया बिल मैंने 3000 का, लाओ जाओ पे कर दो, ठीक है ना। तो वो फाइनेंस वेटिंग हो गई। फाइनेंस वेटिंग में सिर्फ वित्तीय सत्यापन होता है कि हाँ भाई ये चीज है और ये सही है, लेकिन कंकरेंस में वित्तीय सहमति है जहां की दिमाग लगाया गया है, दो लोगों ने दिमाग लगाया कि हाँ भाई ये सही है, ये जरूरी है, इसको खरीदना है, ठीक है। मिश्रा जी नहीं सर, आप सर आप कह रहे हैं कि हमने सामान खरीद लाया, हाँ वो तो जो NIT होता है, NIT के उसके बाद ही होता है ना, वेटिंग के बाद ही होगा ना सर NIT? NIT से पहले जो कुछ कार्यक्रम हो रहा है वो जब आप ये लिख के देते हैं कि टेंडर ओपन होगा, हम टेंडर से ही करेंगे, हम डिपार्टमेंटली नहीं कर सकते वगैरह वगैरह, जब फाइनेंस वो सवाल जवाब करता है, जब आप ये NIT भेजते हैं तो वो सवाल जवाब लिख के भेजता है ना कि आप इसको ऐसे क्यों करना चाहते हैं। जी जी। तब आपका सीनियर DST फिर लिख के बताता है कि भाई मेरे पास इतना मैन पावर नहीं है, मेरे पास ये नहीं है और ये काम कितनी जल्दी है और मुझे ये करवाना है वगैरह वगैरह। वो क्या हो रहा है, वो फाइनेंस कंकरेंस होती है। ये वेटिंग होता है सर? नहीं, ये कंकरेंस होता है, यही तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। कंकरेंस और वेटिंग में अंतर समझिए सर, इसीलिए समझ में आ रहा है ना, वेटिंग में होता है सर ये। जब हम लोग सर एस्टिमेट भेजते हैं NIT से पहले, निकालने से पहले एस्टिमेट भेजते हैं, फाइनल एस्टिमेट, वो क्या होता है सर, वो वेटिंग होता है ना, कंकरेंस होता है? कंकरेंस होता है, वहाँ पे कंकरेंस होता है, उसमें वो बहुत सवाल वाला सर लिखते हैं वेटेड बोल के, नहीं वो लिखते जो भी हो, नहीं वो लिखे अंग्रेजी तो भाई बहुत लोगों को नहीं आती है तो वो छोड़ दीजिए कि वो क्या चीज में सर। सर जो कंकरेंस होता है, जो हमारा जो अब्स्ट्रैक्ट एस्टीमेट डिटेल एस्टीमेट बनता है उसके पहले हम भेजते हैं, वो सहमति देता है कि हाँ आप ऐसा करिए, वो कोई क्वेश्चन उस समय नहीं करता है, वो केवल सहमति देता है। जो क्वेश्चन करता है वो वेटिंग होता में करता है सर, जो आप क्वेश्चन कर रहे हैं कि ये सामान लगाना क्यों जरूरी है,
ये पहले आया था तो कहां गया? नहीं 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 बैटिंग में कोई क्वेश्चन नहीं पूछता, वो बैटिंग में कोई सवाल नहीं पूछता। नहीं, नहीं, ये सर मैं प्रयागराज से हूँ और यहाँ यही होता है, यहाँ जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वेटिंग में पूछा जाता है, कॉन्करेंस में केवल सहमति मिलती है कि हाँ आप कर सकते हैं। नहीं हाँ, आप जैसे मैंने आपसे अभी एक एग्जांपल दिया था कि 21 दिन को 14 दिन करना है नोटिस पीरियड को, तो वहाँ वेटिंग होगी कि कंकरेंस होगा, आप बताइए क्या सर क्या करना है? टेंडर नोटिस का पीरियड मुझे 21 दिन से 14 दिन रिड्यूस करना है, रिड्यूस करना है ना सर? वो कंकरेंस होगा सर, वो कंकरेंस होगा, वो कंकरेंस होगा, वो कंकरेंस होगा। क्यों? क्योंकि वहां दिमाग लगाया गया है कि भाई 21 दिन से 14 दिन करना है। नहीं, जो इनिशियल सर, जो इनिशियल स्टेज में होता है डिटेल एस्टीमेट बनने के पहले वो कंकरेंस होता है, हमको सहमति मिल गई, अब हम इसको बना के और इसको हम फाइनेंस वेटिंग कराएंगे और इसका मैं एनआईटी करूंगा। अच्छा, तो अब आप एक बात बताइए, चलिए आपकी बात मैंने मान ली और इसको मैं दूसरे ढंग से सवाल पूछ दूं कि अगर आप टेंडर फ्लोट करने जा रहे हैं जी, ठीक है, और उसमें फाइनेंस ने सवाल पूछ दिया कि आप इस वर्क को टेंडर के थ्रू क्यों करना चाहते हैं, स्टोर के थ्रू क्यों नहीं कर रहे हैं, या डिपार्टमेंटल लेबर के थ्रू क्यों नहीं कर रहे हैं, तो वो जो और आपके जवाब के बाद वो आपको कहता है अच्छा ठीक है आपका बात, आपकी बात माननी और हम आपको वो दे रहे हैं, तो वो वेटिंग होगी कि कंकरेंस होगा? सर वो वेटिंग है यहाँ प्रयागराज, वेटिंग नहीं, वो वेटिंग नहीं होगी, वो कंकरेंस होगा, क्योंकि वहां पे भी फाइनेंस दिमाग लगा रहा है कि आप डिपार्टमेंटल क्यों नहीं कर रहे हैं। सर लेकिन यही है कि जो वेटिंग होता है ना सर, यहाँ वेटिंग पैसा जब देने की बात आती है तब वो क्वेश्चन करता है, जब पैसा देने की बात नहीं उसके पहले तो सहमति दे देता है अकाउंट वाले की, हाँ भाई कि आप लगाइए। पैसा देने से इसका कोई लेना, पैसा देने से इसका कोई लेना देना नहीं है, जहाँ पे सिर्फ जब हम ना सर अब्स्ट्रैक्ट एस्टीमेट बनाते हैं, अब्स्ट्रैक्ट एस्टीमेट बनता है फिर वो मुझे वो, नहीं मिश्रा जी, मैं उसको अब्स्ट्रैक्ट एस्टीमेट से जोड़ के नहीं डिफाइन कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपसे इतना कह रहा हूं कि जहां पे फाइनेंस अपना दिमाग लगा के आपकी चीज को ओके करता है उसे आप कहते हैं फाइनेंस कंकरेंस, वित्तीय सहमति। हाँ, जहां कम दिमाग लगाता है सर वहां कंकरेंस कहते हैं, जहां कम दिमाग लगाता है उसे कंकरेंस कहते हैं। नहीं भाई ये गलत है, नहीं ये गलत है, ये गलत है, जो क्वेश्चन कह रहे हैं ना क्वेश्चन वेटिंग में पूछता है सर। नहीं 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 नहीं, मैं इसे एग्री नहीं करता हूँ। जो हम लोग सर अभी तक जो जान रहे थे सर, हाँ हम लोग जैसे पहले एब्स्ट्रैक्ट एस्टिमेट वगैरह बना के पिंक बुक ये सब में जब भेजते हैं तो पहले फाइनेंस कॉन्करेंस हम लोग भेजते हैं प्रोपोजल। हाँ, वहाँ पे फाइनेंस कॉन्करेंस होती है, कॉन्करेंस से हम लोग भेजते हैं। जब अप्रूव होके आता है सर, हम जब डिटेल एस्टिमेट बनाते हैं उस टाइम में हम लोग वेटिंग के लिए भेजते हैं। हाँ ठीक है, इस टाइम में वो मेरा फंड अवेलेबिलिटी चेक करता है, मतलब जितनी चीज है जो ये बोल रहे हैं कि दिमाग लगाने वाला बात उस टाइम में ये लोग लगाता है एट द टाइम ऑफ वेटिंग। वेटिंग कॉन्करेंस में हम लोग फर्स्ट स्टेज में करते थे और उसमें उतना दिमाग नहीं लगाता। अच्छा एक मिनट जरा रुक जाओ, ये जो अभी टेंडर खुल गया है और उसका जो कंपैरेटिव स्टेटमेंट बनेगा और ब्रीफिंग नोट बनेगा तो यहाँ वेटिंग होगी कि कंकरेंस होगा? वो वेटिंग होगा। है टेंडर खुल गया है सर, टेंडर खुल गया है, कंपैरेटिव स्टेटमेंट वन वेटिंग का टेंडर ओपन होने के पहले ही होता है ये सब कहानी, तो पहले हो जाता है सर, बाद में नहीं होता। अरे बाद में नहीं होता है क्या? क्या सर ये ब्रीफिंग नोट और कंपैरेटिव स्टेटमेंट वेट होता है, ये नहीं होता क्या? वेटिंग होगा सर, इसमें वेटिंग होगा सर। हाँ इसमें वेटिंग होगा, इसमें वेटिंग होगा, क्योंकि फिर अनिल कुमार मिश्रा जी यहाँ तो उसने दिमाग तक नहीं लगाया, उसने सिर्फ कैलकुलेशन चेक किया और वापस कर दिया कि हाँ भाई ठीक है सब कुछ। हाँ वो तो है सर, लेकिन जो जो नॉर्म में है वो बता रहा हूँ ना सर, ईएमडी ठीक लिया है कि नहीं। हाँ ईएमडी ठीक लिया है कि नहीं, जो रूल चेक होते हैं ओपनिंग ऑफ टेंडर, आफ्टर ओपनिंग ऑफ टेंडर जितना फॉर्मेलिटीज फाइनेंशियल जितना फॉर्मेलिटीज उसको करना था चेक, वो लिया कि नहीं, टेंडर कॉस्ट ऑफ टेंडर किसके नाम से हुआ, एवरीथिंग डॉक्यूमेंट अकाउंट विल बी चेकिंग, और उसके बाद अकाउंट को सर्टिफाई करना होगा, तब वो वेटिंग करेगा सर, तब वो वेटिंग करेगा। तो जहां लीस्ट दिमाग लगेगा वहां वेटिंग होगी, जहां बहुत दिमाग लगा देगा वहां कंकरेंस हो जाएगी वो।
अब ये मिश्रा जी की जो दुविधा है ये मेरी समझ नहीं आती जो भारत की। देखिए भाई मैं प्रयागराज से ही हूँ, प्रयागराज वाले बहुत दिमागदार लोग होते हैं, पता नहीं क्या उनके दिमाग में घुसा हुआ है तो मैं नहीं कह सकता। अभी चाय की जरूरत है शायद, चाय की देखो भाई क्लास खत्म हो जाने दो तो चाय अपने अपने घर से मंगवा लो ना, घर में ही है सर। ओके सर कंटिन्यू सर, वेरी इंटरेस्टिंग सर, अच्छा चल रहा है सर, आप चल रहे कंटिन्यू सर, वेरी इंटरेस्टिंग सर कंटिन्यू। अच्छा तो आप क्या हुआ कि इंटरेस्टिंग सर, सर नो ब्रेक सर कंटिन्यू सर, की आवाज नहीं आ रही है, फिर से बोले राउत साहब क्या बोल रहे थे आप सर, बोले सर आपका सब्जेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग है सर, कैरी ऑन सर, नो ब्रेक इज रिक्वायर्ड सर। अच्छा नहीं नहीं आप लोगों को अच्छा लगे तो मुझे बहुत मजा आता है, लेकिन अगर आप लोगों को अच्छा ना लगे तो फिर क्या परवाह नहीं, तो नो ब्रेक सर कैन कर कांसेप्ट सर, राइट सर, अरे सर एंजॉय सर सर करके बोलिए आप सर, ये टेंडर पीपीटी सर काइंडली हमारा ग्रुप में अगर शेयर हो जाए तो अच्छा है सर, मैं दे दूंगा जो भी आपको चाहिए होगा, लेकिन आप मेरी बात सुनिए वो ज्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो मैं बताता जाता हूँ मैं, देखिए आपके दिमाग पे कोई टैक्स नहीं डालता, मैं बड़े आराम आराम से कहानी सुनाता हूँ, कहानी सुनते समय हर आदमी को मजा आता है, तो मजा आते समय आपको चीजें तुरंत याद हो जाती हैं। सर बहुत शानदार कोरिलेट किया सर शादी के साथ एक टेंडर को, बहुत सर मेमोरी हमेशा रहेगा सर, ये कोरिलेट किया सर, क्योंकि सर वो जो भी डायट बताने से सर वो जो है ना वो आदमी भूल जाता है सर, लेकिन जो कोरिलेट करके बता रहे हैं सर वो हमेशा मेमोरी बहुत दिक्कत रहेगी सर। Has made very good analogy of marriage and contenders, it is really interesting and enjoyable, सबको इंटरेस्ट हुआ सर, सबको इंटरेस्ट उसमें जगह है। अच्छा चलिए बहुत खुशी हुई जान के, चलिए अब आज हाँ पूछिए गौतम साहब, कविता मीना जी पूछिए क्या सवाल पूछ रही हैं आप, आपकी आवाज नहीं आ रही है, मैं क्षमा चाहूंगा आपकी आवाज नहीं आ रही है, आप सर ने कहा कि हेलो, हाँ बोलिए कविता जी, सर मैं कह रही हूँ कि जो मिश्रा सर ने अभी कहा कि जो अकाउंट की क्वेरी वगैरह होती है उस बाद होती है, हमारे डिवीजन में भी सेम चीज होती है सर, तो मतलब मैं भी मिश्रा सर को सपोर्ट करती हूँ सर, क्योंकि हमारे यहाँ भी सेम चीज यही हो रही है। नहीं नहीं मैं आपकी परेशानी समझ रहा हूँ कि आप क्या कहना चाह रही है, बट मैं सिर्फ इतना आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कविता जी, कि अगर फाइनेंस कोई, जैसे मैंने कहा कि 21 दिन से 14 दिन करना है हमें टेंडर नोटिस पीरियड, तो आप फाइनेंस कंकरेंस लेंगी कि फाइनेंस वेटिंग लेंगी बताइए, सर इनिशियल स्टेज में कंकरेंस ही लिया जाएगा सर, ठीक है इनिशियल स्टेज फाइनल स्टेज से कोई, यही तो मिश्रा मैं तुमसे बार बार कह रहा हूँ कि इनिशियल फाइनल से बाहर निकलो, इनिशियल फाइनल का कोई मतलब नहीं है, जहां पे अगर फाइनेंस को दिमाग लगाना पड़ जाए वो कंकरेंस होगा, और जहां पे सिर्फ कैलकुलेशन चेक हो जाए या रूल की चेकिंग हो जाए वो वेटिंग होगी, मैं इनिशियल फाइनल से उसको जोड़ ही नहीं रहा हूं, मैं एक एब्सोल्यूट कंसेप्ट दे रहा हूं कि कंकरेंस मीन्स, ठीक सर, लेकिन यहाँ जो प्रयागराज में हो रहा है ना सर, यहाँ जो ज्यादा संगम है ना सर, जो ज्यादा प्रयागराज संगम में डुबकी लगा के लोगों का दिमाग बिल्कुल बढ़िया हो जाता है, तो कैसे अकाउंट्स वाले क्या सर, सर ये सर कॉन्करेंस और वेटिंग के समय पे अकाउंट्स फाइनेंस वाले डॉक्यूमेंट्स में क्या लिखेंगे, वेटेड और कॉन्करेंस के समय में क्या लिखते हैं, कंकर्ड लिखेंगे, कंकर्ड, ओके ओके सर, द प्रपोजल इज कंकर्ड। अब ये मुझे नहीं मालूम कि आपके एसओ को अंग्रेजी कितनी आती है, वो वहां कंकर्ड लिख देगा कि लिख देगा वेटेड, मुझे ये नहीं पता है, मैं कंसेप्चुअल लेवल पे आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक्चुअली सर कहीं पे सर एक बार कोई ट्रेंड हो जाता है ना सर, अगर कोई आदमी वेटेड लिखना शुरू कर दिया सर, तो जो आने वाले सर उसी को कॉपी कर जाते हैं सर, तो ऐसा हो सकता है सर, ये
लेकिन मैं जो समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ वो कंकरेंस और वेटिंग में अंतर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। करेंस का मीन्स होता है सहमति सर, कि आप ये काम करिए, ये काम करिए, ये बस है कि वो सहमति दे देता है कि हाँ आप काम कर सकते हैं। अभी हाँ, तो मतलब अगर वहाँ पे कोई गलती होती है तो उसमें फाइनेंस भी इन्वॉल्व हो जाता है। हाँ, केवल सर मटेरियल का जो स्टेटमेंट बनता है उसकी सहमति देते हैं वो, कि मतलब जैसे मान लीजिए कि पब्लिक एमेनिटी सिस्टम लगाना है तो इसमें ये मटेरियल चाहिए, हाँ तो ये मटेरियल चाहिए तो आप लगा सकते हैं, बस इसके लिए कंकरेंस करते हैं। इसके बाद जो बनता है जब पैसा तब की बात आती है तब ये दुनिया की कहानी वही वही कहानी वही खुद सहमति दिए रहते हैं और खुद कहानी पूछना शुरू कर देते हैं कि आप ये सामान जो है पहले खरीदे थे तो वो अभी क्या उसको क्यों खरीद रहे हैं फिर दूसरी बार, या छह महीना पर दूसरी बार क्यों खरीद रहे हैं, दुनिया का क्वेश्चन पूछते हैं, ये वेटिंग में पूछते हैं, यही है सर यहाँ का। अच्छा आप मुझे थोड़ा भाई सुनो, मैं अब 4:06 हो गया, मेरे पास 40 मिनट है अब, ठीक है सर, मुझे मुझे यहाँ फंसाए रखोगे तो मैं आगे आगे बढ़िए आगे बढ़िए, क्योंकि अच्छा अब जब आप सर एकदम आराम सर चलिए सर, अगर आपका सर क्लास सर एक्स्ट्रा लेना पड़े सर तो मैं एक्स्ट्रा सर कभी एक घंटा दे सकते हैं सर, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है सर। अच्छा चलिए ये बड़ी अच्छी बात कही आपने। अच्छा इसके बाद अब जब फाइनेंस वेटिंग हो गई और सॉरी फाइनेंस वेटिंग हो गई ब्रीफिंग नोट और कंपैरेटिव स्टेटमेंट की, कंपैरेटिव स्टेटमेंट आप समझते होंगे कि सारे कॉन्ट्रैक्टर्स के सारे रेट स्टैबुलेट करके और ये निकाल देना कि L1, L2, L3, L4 कौन है, ठीक है जी सर, और ब्रीफिंग नोट में ये लिख दिया जाता है कि भाई इस टेंडर की ईएमडी इतनी है, इसने ये स्पेशल कंडीशन डाली, इसने ये रेट गलत डाला या ये रेट वर्ड्स में नहीं लिखा या जो भी कहानी है पूरे उसके डॉक्यूमेंट्स की वो लिख दी जाती है। अब इसके बाद क्या होगा सर, हाँ, सर हाँ बोलिए क्या होता है। हाँ, इसके बाद वो फिर जाता है कंसाइनी के पास, जब टेंडर हो जाता है 1, 2, 3, 4 हो जाता है कि मतलब इनका सीरियल के हिसाब से है। हाँ, तो जिसका कम सबसे कम रेट आया वो पहले वाले पर रहता है, इसे करके 3-4 जो भी पड़ रहता है वो जाता है कंसाइनी को TRPR करने के लिए, टेक्निकल रिजनेबिलिटी। अरे तुम यार मिश्रा तुम सब कंफ्यूज्ड हो उससे स्टोर टेंडर से, नहीं नहीं इसमें भी जाता है सर, वर्क टेंडर में कंसाइनी के पास नहीं जाता है यार, नहीं जाता है इसमें नहीं जाता। अच्छा बढ़ने दीजिए प्लीज प्लीज लेट द क्लास ग्रो मिश्रा जी, सर इज टेलिंग वेरी इंटरेस्टिंग थिंग्स। अच्छा सुनिए, नहीं नहीं मिश्रा को रोको नहीं भाई, देखो एक बात और मैं कहना चाहूंगा कि मिश्रा को रोको नहीं, सवाल जवाब होना बहुत जरूरी है, तभी आप लोगों की बहुत सारी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सर एक बार प्रयागराज चलना है सबको, पूरे बैच को। मैं वहीं का रहने वाला हूँ मिश्रा। कहाँ सर? मैं चौक इलाहाबाद का रहने वाला हूँ, इसलिए मुझे सब कर रहे हैं मिश्रा जी। एक बार सर चले जाइए ना सर। सर हम भी प्रयागराज डिवीजन से बोल रहे हैं, कहाँ पे सर चौक में हैं आप? अरे तुमने यार वो इस समय तो क्लास में हूँ मैं, इस समय तो नहीं बात करूंगा लेकिन मैं बाद में बात करूंगा। राइट सर एक्सेक्टली। अच्छा अब आप देखिए कि मैंने आपके साथ जो शेयर किया है ये मेरे ख्याल से जहां तक मुझे याद है ये लेटेस्ट पावर ऑफ एक्सेलेंस है, दिख रही है आप लोगों को? अनुपम कपूर सीनियर प्रोफेसर एसएजी की एसएजी जी। नहीं नहीं भाई मैं सीएसटी साहब अरुण कुमार साहब मेरे साथ के पढ़े हुए हैं भाई। हेलो जी सर, जी सर मिश्रा तुम्हारे सीएसटी जो अरुण कुमार साहब है ना जी सर, वो और हम जो है धनबाद में साथ साथ नौकरी कर चुके हैं। अच्छा सर। अच्छा ये आपको दिख रहा है लेटेस्ट पावर ऑफ एक्सेप्टेंस? हाँ सर।
देख रहा है ना, तो 4 करोड़ तक की पावर सिलेक्शन एंड जे ग्रेड के पास है, 4 करोड़ से 20 करोड़ की पावर एसएजी के पास है, 20 करोड़ से 75 करोड़ की पावर सीएचओडी के पास है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो अब ये जब ब्रीफिंग नोट और कंपैरेटिव स्टेटमेंट वेट होके जब लौट के आता है, तो अब आप फिर चलिए आपको ले चलते हैं शादी की तरफ। जब आपके घर में कई सारी फोटो वोटो आ चुकी होती है और डिसाइड हो चुके, मतलब एक बार प्रिलिमिनरी व्यू हो चुका होता है, तो घर के बड़े लोग बैठते हैं, ठीक है ना, जिसमें आपके बुआ जी, चाचा जी, मामा जी, ताऊ जी सब बैठते हैं ना, उसी तरह से। और उन आपके पिताजी कहते हैं भाई देख लो, तुम लोग सब समझ लो, तब इससे विवाह की बात करी जाएगी। यही काम यहाँ होता है। यहाँ क्या होता है कि अब जब टेंडर ओपन हो गया तो L1 के हिसाब से ये डिसाइड होता है कि अगर मान लीजिए 3.92 करोड़ का L1 है तो वो पहले सिलेक्शन ग्रेड वाली, सिलेक्शन ग्रेड उसका एक्सेप्टिंग अथॉरिटी हो गया, उसके पास भेजा जाता है, ठीक है, समझ आई बात। वो फिर क्या करता है, जो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी है वो टेंडर कमेटी को नॉमिनेट करता है, विच आर बुआ जी, ताऊ जी एंड चाचा जी इज ऑफ योर हाउस, ठीक है। और टेंडर कमेटी में 3 मेंबर्स होते हैं, एक होता है आप, एक होता है फाइनेंस, और एक होता है आपके सिस्टर डिपार्टमेंट जो कि इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है जी। और वो तीनों लोग इसी तरह से अगर आप इसको विवाह से जोड़िए तो आपकी बहन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, आपकी बुआ जी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, और पिताजी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि पैसा उन्हीं को खर्च करना है, ठीक है ना। तो टेंडर कमेटी में 3 मेंबर्स होते हैं, और ये 3 मेंबर्स क्या डिसाइड करते हैं, अब आप चलिए जहां पे मैंने आपको दिखाया था टेंडर नोटिस, वहां क्या किया था हमने, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फिक्स किया था। तो अब ये जो टेंडर कमेटी है जिसे हम कहते हैं टीसी, ये टीसी जो है ये एग्जामिन करती है हर टेंडर को और ये तय करती है कि ये एलिजिबल टेंडरर है भी कि नहीं है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट विद करता है कि नहीं करता है। और दूसरा काम जो ये टेंडर कमेटी करती है वो करती है रीजनेबिलिटी ऑफ रेट, जो रेट आए हैं वो रीजनेबल हैं कि नहीं है, या ज्यादा है या कम है, या इसका नेगोशिएशन किया जाए, या इसका इसको कैंसिल किया जाए, या इसको टेंडर को दोबारा बुलाया जाए, या इस तरह से रेट रीजनेबिलिटी की चेकिंग करता है, ठीक है। सो टेंडर कमेटी के पास 2 काम है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करना और दूसरा रेट रीजनेबिलिटी चेक करना। अगर ये दोनों काम में टेंडर कमेटी को ये लगता है कि ये दोनों क्राइटेरिया कोई टेंडरर फॉलो कर पा रहा है या कम मीट विथ कर रहा है, तो टेंडर कमेटी रेकमेंड करती है टू टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी, मतलब ये सिलेक्शन ग्रेड या जे ग्रेड या एसए ग्रेड या डीआरएम एडीआरएम, इनको टेंडर कमेटी रेकमेंड करती है कि द लोएस्ट ऑफर और द लोएस्ट एलिजिबल ऑफर एट एन अमाउंट सो एंड सो ऑफ द फर्म सो एंड सो इज बीइंग रेकमेंडेड फॉर एक्सेप्टेंस, द टेंडर में बी एक्सेप्टेड, रिजेक्टेड और मॉडिफाइड। जो लास्ट लाइन लिखी होती है वो लिखी होती है एक्सेप्टेड, रिजेक्टेड और मॉडिफाइड। तो जब टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी के पास ये टीसी माइन्यूट्स पहुंचते हैं कि भाई टेंडर कमेटी ने ये कहा है, तो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी क्या करता है कि अगर उसको लगता है कि सब कुछ सही है तो वो उसे एक्सेप्ट कर लेता है, अगर उसे लगता है कि नहीं टेंडर कमेटी ने कुछ गड़बड़ की है और उसको दोबारा देखना चाहिए तो वो मॉडिफाई करने के लिए भेज देता है, और अगर टेंडर कमेटी को, टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी को लग जाता है कि नहीं भाई ये तो गलत किया है, तो वो उसको रिजेक्ट भी कर सकता है। ऐसा नहीं है कि वो बाध्य है कि वो सब कुछ एक्सेप्ट कर ले। तो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी के पास बहुत पावर्स हैं और वो जो है, बट सामान्यतः कोई भी टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी टेंडर कमेटी की रिकमेंडेशन को अमान्य नहीं करता है, वो उसे एक्सेप्ट कर लेता है, क्योंकि 3 लोगों की बुद्धि जो काम करके दे रही है उसको मना करना थोड़ा सा कठिन हो जाता है, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि टेंडर एक्सेप्ट हो गया, मैं ये मान लेता हूं कि टेंडर एक्सेप्ट हो गया, अब आप चलिए जहां पे मैं आप, हाँ जी सर, एक्सक्यूज मी सर, बोलिए सर, ये टेंडर कमिटी से नॉमिनेट कौन करता है सर? ये यही करता है जो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी है। आप बताइए, भास्कर ज्योति काकाती बोल रहे हैं ना? जी सर,
कहाँ से बोल रहे हैं सर? एनएफ से सर। एनएफ से? एनएफएल। आप बताइए कि जब आपका विवाह हो गया ना? जी सर हो गया। तो जब आपका विवाह हो रहा होगा तो आपकी बहन, आपकी बुआ जी और आपकी आपके मामा जी बैठे होंगे कि लड़की पसंद करने के लिए कि भाई इन सब ऑफर्स में से कौन सी है, तो उनको किसने नॉमिनेट किया था? आप ही ने किया होगा ना या आपके पिताजी ने किया होगा? जी सर। तो जो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी होता है वही टेंडर कमेटी को नॉमिनेट करता है। ओके सर। समझ में आई? टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी कैसे डिसाइड होगी? जो वैल्यू ऑफ द लोएस्ट टेंडरर है उस हिसाब से डिसाइड होगी। पहले लोएस्ट वाले को देखा जाएगा, अगर लोएस्ट वाला एलिजिबल नहीं है तब फिर उसके हायर जाया जाएगा। तो उस हिसाब से जो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी है वो बदल जाएगा। अगर मान लीजिए पहला ऑफर 3.92 करोड़ का है तो सिलेक्शन ग्रेड जे ग्रेड होगा, तो वो टेंडर कमेटी नॉमिनेट करेगा। अगर मान लीजिए कमेटी ने कह दिया कि ये ऑफर वैलिड नहीं है, तो अगला ऑफर अगर मान लीजिए 4.2 करोड़ का है तो फिर अगली टेंडर कमेटी नॉमिनेट करने के लिए एसएजी डीआरएम और एडीआरएम या सीडब्ल्यूएम के पास जाएगा, फिर फ्रेश टेंडर कमेटी नॉमिनेट होगी और फिर वो आगे वाले ऑफर देखे जाएंगे अप टू 20 करोड़। ठीक है जी सर। बात समझ में आई? जी सर। सर एक्सक्यूज मी। हाँ बोलिए जी सुब्रत घोष साहब। सर ये जो टेंडर कमेटी में तीन मेंबर होते हैं, तीनों का इक्वल पावर होता है कि जिस डिपार्टमेंट का टेंडर है उनका प्रायोरिटी रहता है, ऐसा कुछ है क्या? उनका एक, तीनों का एक ही पावर होता है। और एक बात बता दूं आपको, पावर नहीं होता है यहाँ पे। मैं आपसे थोड़ा सा, मुझे माफ करिएगा, मैं थोड़े से खराब शब्दों का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये बेसिकली टेंडर कमेटी जो है जूते खाने के लिए बनी होती है कि अगर इसने गलती कर दी तो तीनों फंसेंगे, और तीनों में से तीनों को बराबर की चार्जशीट मिलेगी। इसलिए ये मत समझिए कि पावर होती है इनके पास, इनका जो रोल है वो इक्वल है। ये नहीं हो सकता कि थर्ड मेंबर कह दे हमें तो जी पता नहीं था, हमें तो कुछ मालूम नहीं था, ये लोग जो मर्जी होगी हो के करके चले गए, उनको भी वही चार्जशीट मिलेगी। इसलिए पावर नहीं, यहाँ पे सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उतनी ही होती है, बराबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। समझ में आई? थैंक यू सर। हाँ नहीं, इसलिए पावर मत समझिएगा, ये बड़ा डेंजरस काम है, इसमें कुछ गड़बड़ हो जाने से काफी गड़बड़ हो जाती है। अच्छा अब मान लीजिए कि ये टेंडर अब एक्सेप्ट हो गया जैसा मैंने कहा। अब क्या हुआ, अगर मान लीजिए टेंडर एक्सेप्ट हो गया तो क्या होगा? क्यों भाई? हेलो देंगे सर। सर मेरा एक क्वेश्चन आ रहा है सर। हाँ पूछिए पूछिए। सर जो टेंडर कमेटी है सर, अगर कोई एलोवन सर तो डाला है सर, रेट सर वो कितना एबव तक सर टेंडर कमेटी सर उसको जो ये कर सकती है, प्रूफ कर सकती है सर? नहीं नहीं, वो कोई वो कहीं स्पेसिफाइड नहीं है, वो टेंडर कमेटी को अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। टेंडर कमेटी के पास कोई इस तरह का गाइडेंस नहीं होता कि वो कितने तक एक्सेप्ट कर सकती है। मान लीजिए, सपोज कर लीजिए आज कोविड का टाइम आ गया है सर, सारे रेट्स बढ़ चुके होंगे। जब आप टेंडरिंग करना शुरू करेंगे तो सारे लोगों को इतना लॉस हो चुका है। ठीक है, अब रेट एग्जॉर्बिटेंट आ गए आपके पास, मान लीजिए बहुत हाई आ गए, तो या तो आप ये कह दीजिए कि भाई बहुत हाई आ गए, हम काम नहीं कराएंगे, हम बंद कर देंगे, हम सब टेंडर डिस्चार्ज कर देंगे। बट लेकिन अगर आपको काम कराना जरूरी है तो फिर आप लिखेंगे कि कोविड का टाइम था, इस वजह से ये रेट्स बढ़े, इस वजह से इसको एक्सेप्ट कर लिया जाए। लेकिन अब इसमें टेंडर कमेटी को ध्यान से देखना पड़ेगा, अगर टेंडर कमेटी गलती कर देगी तो फिर उसको भुगतना भी पड़ेगा। ठीक है, सो टेंडर कमेटी ने रेकमेंड किया और एक्सेप्ट हो गया, अब आपने दिया एलओए। ठीक है, अब एलओए के बाद क्या होगा उमेश कुमार जी? परफॉर्मेंस गारंटी जमा करना पड़ेगा सर। हाँ तो अब ये अगर आप इसको लौट के देखिए, तो जब आपका विवाह हुआ होगा तो जब आपके घर से हाँ हुई होगी तो वहां से मिठाई का डब्बा आया होगा, आया था ना चौरसिया जी? यस सर, यस सर, है ना? हाँ सर।
तो यहां से एलओए गया, वहां से मिठाई का डब्बा आया। और कविता मीना जी हैं क्या? हेलो हेलो जी सर, तो अब आपके पास भी मिठाई का डब्बा आ सकता है। अब जो है बिल्कुल बराबर बराबरी हो गई है लड़कों लड़के और लड़कियों में, तो आप जो है बिल्कुल मंगवा सकती हैं मिठाई का डब्बा। तो वही मैं समझा रहा था कि परफॉर्मेंस, अब जब एलओए इशू हो गया तो परफॉर्मेंस बैंक गारंटी जो है वो सबमिट करेगा कॉन्ट्रैक्टर विद अ लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस। अब एक मिनट आप रुक जाइए, मैं आपके साथ जो है शेयर द कंटेंट कर दूं और उसके बाद आपको बता दूं कि भाई ये क्या चीज मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। ये मैंने आपके साथ शेयर किया, ये है परफॉर्मेंस बैंक गारंटी। अब आप इसे पढ़ लीजिए। द सक्सेसफुल बिडर हैव टू सबमिट परफॉर्मेंस गारंटी विद इन 21 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ इशू ऑफ एलओए। हेलो जी सर, एक्सटेंशन ऑफ टाइम ऑफ सबमिशन ऑफ पीजी बियॉन्ड 21 डेज अप टू 60 डेज फ्रॉम डेट ऑफ इशू ऑफ एलओए मे बी गिवन बाय द अथॉरिटी हु इज कॉम्पिटेंट टू साइन द कॉन्ट्रैक्ट। However, a penal interest of 12% per annum shall be charged for the delay beyond 21 days, that is from the 22nd day of the date of issue of LOA. Further, if 60th day happens to be declared a holiday in concerned office of the railway, submission of PG can be accepted on next working day. अच्छा, अब इसमें एक बात आप लोग ये बताइए, कोई मुझे मिश्रा जी बताइए, अगर मान लीजिए किसी कारण से वो 60 दिन तक परफॉर्मेंस गारंटी नहीं जमा कर पाया तो क्या आप उसका टेंडर रिजेक्ट कर देंगे? नहीं सर, उसका टेंडर रिजेक्ट तो नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? कर देंगे सर। अरे रुको भाई, चिल्लाओ मत, अभी मैं बता रहा हूं तुम्हें। इन ऑल ना 60 दिन के बाद भी सुनिए, अब जिनके जिनके दिमाग में ये बसा हुआ है कि अगर 60 दिन के भीतर उसने नहीं दिया तो हम उसका टेंडर रिजेक्ट कर देंगे या उसके अर्नेस्ट मनी फॉरफीट कर लेंगे और वगैरह वगैरह। अगला पैराग्राफ पढ़िए। इन ऑल अदर केसेस इफ द कॉन्ट्रैक्टर फेल्स टू सबमिट द पीजी इवन आफ्टर 60 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ इशू ऑफ एलओए The contract is liable to be terminated. ये नहीं कहा जा रहा है कि the contract will should be terminated. Is liable to be terminated. मतलब जो tender accepting या contract signing authority है उसके पास ये power है कि वो 60 दिन के बाद भी उसको time दे सकता है और time देने के बाद उसका penal interest recover करके वो ले सकता है। मान लीजिए कि अभी जैसे अम्फन तूफान आ गया था और इसमें किसी का सब कुछ तहस नहस हो जाए और 60 दिन निकल जाए, उसका सब कुछ बर्बाद हो जाए, तो क्या आप उसको सिर्फ इसलिए मना कर देंगे कि साहब उसका उसका पूरा संस्थान जो है वो नेस्त नाबूद हो गया, उसके पास पैसा नहीं है, तो आप उसको 60 दिन के अंदर रिजेक्ट कर देंगे? तो नई जीसीसी जो नई जीसीसी कहती है द कॉन्ट्रैक्ट इज लायबल टू बी टर्मिनेटेड, मतलब अगर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी चाहे तो वो टर्मिनेट कर सकती है, ना चाहे तो वो उसको जो है टाइम और दे सकती है ऑन दी पीनल इंटरेस्ट। ठीक है, बीच में एक सर्कुलर इशू हुआ था जहां पे कि ये 60 दिन जो है 90 दिन हुआ करता था, उस 90 दिन को नई जीसीसी में घटा के 60 दिन किया गया है। इसलिए ये जो टर्म आया है द कॉन्ट्रैक्ट इज लायबल टू बी टर्मिनेटेड इसलिए आया है क्योंकि 90 से 60 किया जा रहा था, तो ये हुआ कि कुछ बेवकूफ लोग जो है वो हो सकता है कि टर्मिनेट कर दें, इसलिए उस वर्ड को हटा के लिखा गया लायबल टू बी टर्मिनेटेड। समझ में आई बात आपके? ओके सर। तो अच्छा, आप ये परफॉर्मेंस बैंक गारंटी जो है वो कितने कितनी होनी चाहिए ऑफ दी टेंडर वैल्यू? 5% सर, 5%। तो अब आप देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज, 5% तो आपके पास अर्नेस्ट मनी होती है,
5% आपके पास परफॉर्मेंस बैंक गारंटी होती है, मतलब 2% प्लस 5% अगर 1 करोड़ तक का टेंडर है और 2.5% प्लस 5%, तो मतलब 7.5% पैसा आपके पास जिस दिन आपने टेंडर फाइनलाइज किया उस दिन आपके हाथ में आ जाता है। देखिए 10% रहना चाहिए सर ना। अरे रुक मेरे भाई मिश्रा, मैं बता रहा हूँ, अब ये जो बचा हुआ 3% है ये ऑन अकाउंट बिल से जब वो काम करना शुरू करेगा, मिश्रा तुम्हारे यहाँ लिमिटेड टेंडर में तुम कह रहे हो कि वो एक साथ ले लेते हैं, लेकिन ओपन टेंडर में ये 10% के रेट पे हर ऑन अकाउंट बिल से कटता जाता है जब तक कि ये 3% वो ना हो जाए। तो 3% प्लस 2% 5% प्लस 5% ऑफ द परफॉर्मेंस गारंटी 10%। समझ में आई सर? हाँ यही है सर, यहाँ भी है। यही है ना? नहीं अभी किसी ने बोला था मुझे, सर एक बार फिर से एक्सप्लेन कीजिए, सर एक बार फिर सर एक बार रिपीट कर दीजिए सर। देखो 2% पर 2% होती है आपकी अर्नेस्ट मनी, इसमें प्लस 3% जोड़िए सिक्योरिटी डिपॉजिट, ये 5% का एक चंक होता है, दूसरा 5% का चंक होता है परफॉर्मेंस बैंक गारंटी। तो जिस समय आप एलओए इशू करते हैं तो आपके पास 2% अर्नेस्ट मनी पहले वाली रह जाती है आपके पास, क्योंकि उसको सिक्योरिटी डिपॉजिट में मर्ज करना है, और 5% की आप परफॉर्मेंस बैंक गारंटी ले लेते हैं तो वो आपके पास टोटल पैसा 7% ऑफ द टेंडर वैल्यू आपके पास आ जाता है। लेकिन जो 3% है वो आप जो सिक्योरिटी डिपॉजिट में जमा और होना है अभी, वो आप ऑन अकाउंट बिल से एट द रेट ऑफ 10%, मान लीजिए उसने 50,000 का काम किया तो आप उसमें से 5,000 रुपया काट लेंगे, फिर उसने 20 लाख का काम किया तो आप उसमें से 2 लाख रुपया काट लेंगे, तब तक जब तक कि 3% ऑफ द टेंडर वैल्यू, मान लीजिए 1 करोड़ का टेंडर है तो 3% वैल्यू हुई 3 लाख, तो 2,05,000, अभी आपको 45,000 रुपए और काटने हैं, तो आप अगले एलओ ऑन अकाउंट बिल से फिर 45,000 रुपया, और ये करके आप 5% इधर सिक्योरिटी डिपॉजिट और 5% परफॉर्मेंस बैंक गारंटी, ये दोनों आप जो है जोड़ के अपने पास रख लेते हैं। सर एक क्वेश्चन भी सर। हाँ पूछिए सर। एक क्वेश्चन भी, ये 45,000 रुपीस एट ए टाइम माने ऑन अकाउंट बिल से काट लेना है कि उसको माने स्प्लिट करके? नहीं नहीं, माने कुछ 10% ऑफ दी ऑन अकाउंट बिल। एक मिनट रुक जाइए, मैं आपके साथ कुछ चीज साझा कर दूं, फिर मैं 2 मिनट रुकिए मैं आपको दिखाई देता हूँ, रुकिए एक मिनट रुकिए जरा, इसको मैं आपके साथ दो मिनट दीजिए मुझे, मैं आपके साथ कहाँ गया भाई, इसमें तो परेशान हो गया, स्टॉप शेयरिंग कर दीजिए। ये देखिए, अब एक मिनट देखिए, इसको पहले आप पढ़ लीजिए। इन केस ऑफ सिंगल पैकेट ऑन द इशू ऑफ एलओए रिफंड ऑफ ईएमडी टू ऑल टेंडरर्स एक्सेप्ट द अवॉर्डेड वन, ठीक है, तो अर्नेस्ट मनी बाकी सब की वापस हो जाएगी। अब आप चलिए आगे, सिक्योरिटी डिपॉजिट फॉर ड्यू एंड फेथफुल का ईएमडी टू बी कन्वर्टेड इनटू एसडी, अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट विल बी कन्वर्टेड इनटू एसडी 5, और सिक्योरिटी डिपॉजिट कितना होगा 5%। नाउ 5% में अर्नेस्ट मनी का कितना पार्ट हो रहा है, मर्ज हो जाएगा 2%, और जो बचा पार्ट है टू बी डिडक्टेड एट 10% ऑफ द ऑन अकाउंट बिल। मान लीजिए ऑन अकाउंट बिल, आपने पहला काम ऑन अकाउंट बिल 50,000 का, उसने 50,000 का काम एग्जीक्यूट किया, आपने 50,000 की बिलिंग की, उसका 10% 5,000 रुपये आप काट लेंगे। अगला ऑन अकाउंट बिल, उसने कुछ काम किया 20 लाख का काम कर दिया, तो उसका अर्नेस्ट 10% कितना होगा 2 लाख रुपया, वो आप काट लेंगे, ठीक है। और इस तरह से करके आप टोटल वैल्यू जो है अर्नेस्ट मनी प्लस कटिंग ऑफ दिस, जब ये टोटल 5% के बराबर हो जाएगा तब आप रोक देंगे। तो 5% की अर्नेस्ट मनी और 5% की परफॉर्मेंस बैंक गारंटी, ये कॉन्ट्रैक्टर का पैसा आपके पास रह जाता है।
ठीक है, और ये तब तक रहता है जब तक कि कॉन्ट्रैक्ट पूरा ना हो जाए। हेलो, चलें आगे भाई। यस सर, यस सर। अच्छा, अब आप देखिए परफॉर्मेंस बैंक गारंटी का मैं ये दिखा रहा हूं आपको। परफॉर्मेंस बैंक गारंटी 5% टू बी डिपॉजिटेड 30 डेज, ये पुरानी बात है। जो मैंने आपको अभी बताई थी 21 दिन वाली, वो लेटेस्ट जीसीसी के क्लॉजेस हैं, ये पुरानी बात है। पुराने टाइम में 15% पीनल इंटरेस्ट पर एनम था, आज की डेट में वो 12% कर दिया गया है, ठीक है। एंड इन केस फेल टू सबमिट विद इन 60 डेज कॉन्ट्रैक्ट टू बी टर्मिनेटेड, पुराने टाइम में लिखा हुआ था कि टर्मिनेट हो जाएगा, आज की डेट में लिखा हुआ है कि लायबल टू बी टर्मिनेटेड, ठीक है। अच्छा, एक चीज आपको और बताना है कि परफॉर्मेंस बैंक गारंटी का पैसा जमा हमारे पास नहीं होता है, वो बैंक में जमा होता है, और बैंक जो है परफॉर्मेंस बैंक गारंटी आपके नाम पे इशू करती है। अगर कॉन्ट्रैक्टर बदमाशी करेगा तो आप बैंक को लिख देंगे कि इसकी परफॉर्मेंस बैंक गारंटी एनकैश कर दी जाए। यहां पे एक जो जरूरी चीज जो मैं आपको ध्यान दिलाना चाहता हूं कि परफॉर्मेंस बैंक गारंटी की वैलिडिटी देख लीजिएगा। जब जब आप टेंडर की वैलिडिटी बढ़ाते जाते हैं तब तब आपको परफॉर्मेंस बैंक गारंटी की वैलिडिटी बढ़वा लेनी चाहिए। नॉर्मली परफॉर्मेंस बैंक गारंटी की वैलिडिटी डेट ऑफ कंप्लीशन से प्लस 60 डेज इशू होती है, तो जब आप डेट ऑफ कंप्लीशन बढ़ाते चले जाते हैं तो प्लस 60 डेज करके उसकी वैलिडिटी बढ़वा ली जानी चाहिए। ये जिम्मेवारी आपकी भी है और ये जिम्मेवारी फाइनेंस की भी है, दोनों की ये जिम्मेवारी है। इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि परफॉर्मेंस बैंक गारंटी जो है वो कहीं मिस हो जाए ड्यूरिंग दी, कि वो इनवैलिड हो गई, तब आप बैंक को लिखेंगे कि इसको फोरफिट इनकैश कर दीजिए, तो वो नहीं करेगा इनकैश, कि वो कह देगा कि ये इनवैलिड है, इसलिए जो है वो नहीं करेगा इनकैश। समझ में आई बात? जी सर। जी सर, पीजी क्यों रखा रहता है बस ना, हाँ आपके इनकैश नहीं करते, लेकिन अगर वो बदमाशी करेगा तो आप इनकैश कर लेंगे। हाँ, तब कर लेंगे, तब आप इनकैश कर लेंगे। तो 5% आपके पास सिक्योरिटी डिपॉजिट है और 5% परफॉर्मेंस बैंक गारंटी आ गई, खत्म किस्सा। ओके सर। हाँ जी बोलिए सर। मैं ये पूछ रहा हूँ, जैसे कि कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू मान लीजिए 10 लाख का है, ठीक है, और वो वेरिएशन होते हुए 15 लाख का हो गया सर, तो उसके पीजी का अमाउंट चेंज होगा या वही रहेगा? नहीं, पीजी का अमाउंट बदल जाएगा। आप देखिए वैल्यू ऑफ पीजी वुड नॉट, मैंने आपको बताया नहीं क्या? अच्छा एक मिनट, ये बता दो, एक मिनट आप बोल दो। ये देखिए इसमें लिखा हुआ है वैल्यू ऑफ पीजी वुड नॉट चेंज फॉर वेरिएशन अप टू प्लस माइनस 25%। जैसे ही 25% से इंक्रीज हो जाएगी एडिशनल पीजी ऑफ 5% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट इन एक्सेस ऑफ द ओरिजिनल एग्रीमेंट वैल्यू टू बी डिपॉजिटेड। ये आपको से जमा करा लेनी चाहिए। लेकिन इसका एक उल्टा भी है, अगर मान लीजिए आपकी कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू कम हो गई 25% से ज्यादा की, तो आपको अगर वो लिख के देता है कि हमारा ये पैसा वापस किया जाए, तो आपको पीजी रिलीज करके नई पीजी लेनी पड़ेगी, भी ध्यान रखिएगा, वो भी आ गया है अब। बिल्कुल सर, होता है सर, ये पहले टर्मिनेट हो गया तो व्हीकल वगैरह की गाड़ी। हाँ, ये होता है। अच्छा, अब ये अभी तक तो मैंने आप सबका विवाह करवाया, सबका जिन जिन लोगों की विवाह कक्षा थी, मैंने सारे टेंडर्स को कैसे, मतलब आपका मैट्रिमोनी साइट से लेके और आपकी आपके घर तक मिठाई का डब्बा आ जाए और आपका LOA हो जाए, और जब LOA हो गया और परफॉर्मेंस बैंक गारंटी हो गई, तो मतलब आप मंडप पे पहुंच गए। दहेज का लेन देन हो गया सर पैसे में। हाँ, लेकिन भाई हर हर विवाह का कोई सुखद अंत नहीं होता है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि आप लोग लड़ाई झगड़ा कर लेते हैं, है ना। तो लड़ाई झगड़ा जब आप कर लेते हैं तो फिर डिवोर्स की नौबत आ जाती है। अब डिवोर्स की जब नौबत आ जाती है तो आप जैसे भारत सरकार में डिवोर्स इतनी आसानी से नहीं होता, ठीक है, वैसे ही जो है भारत सरकार के कॉन्ट्रैक्ट में भी डिवोर्स इतनी आसानी से नहीं होता। और डिवोर्स कराने के लिए क्या करना पड़ता है वो देखिए आप।
क्या करते हैं भाई डिवोर्स कराने के लिए, अगर कोई कॉन्ट्रैक्टर जो है वो बदमाशी कर रहा है तो क्या करते हैं? 7 days नोटिस। हाँ, पहले आप 7 days नोटिस देते हो, और 7 days नोटिस का प्रोफॉर्मा कहाँ मिलेगा? एनेक्सर 9 ऑफ द जीसीसी में मिलेगा। एनेक्सर 9 में क्या लिखा हुआ है और लिखा क्या है कि एंड यू हैव फेल्ड टू अबाइड बाय द इंस्ट्रक्शन इशू टू कमिट द वर्क टू शो एडिक्वेट प्रोग्रेस ऑफ द वर्क यू आर हियर बाय गिवन 7 days नोटिस इन अकॉर्डिंग विद लॉ नंबर इतना इतना to terminate your contract and complete the balance. अभी तो आप सिर्फ उसको धमकी दे रहे हैं कि अगर तुम नहीं लौटे तो मैं तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दूंगा, बट 7 days नोटिस के बाद आप कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट नहीं कर पाएंगे, आप सिर्फ उसको एक वार्निंग दे रहे हैं। जब 7 days नोटिस का 7 दिन पूरा हो जाएगा तो फिर आप क्या करेंगे, उसको 48 hour नोटिस जो एक्शन 10 में लिखा हुआ है, ठीक है, 48 hour नोटिस देंगे और उसमें आप लिखेंगे कि इंडिपेंडेंटली आपका ये सब खत्म कर दिया जाएगा एंड वर्क अंडर द कॉन्ट्रैक्ट विल बी कैरीड आउट इंडिपेंडेंटली विदाउट योर पार्टिसिपेशन एंड योर सिक्योरिटी डिपॉजिट शैल बी फॉरफीटेड, परफॉर्मेंस बैंक गारंटी शैल बी एनकैश्ड एंड एनी अदर कॉन्सिक्वेंसेज विच मे प्लीज बी नोटेड। लेकिन 48 hour नोटिस इशू होने के बाद भी आप कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट नहीं कर सकते, ठीक है। अगर वो 48 hour नोटिस में आ जाता है तो आप उससे अगर चाहें तो काम करा सकते हैं। जब 48 hour नोटिस एक्सपायर हो जाती है तो एनेक्सर 11 के अनुसार प्रोफॉर्मा ऑफ टर्मिनेशन नोटिस आता है और उसमें जो है वो लिख के दिया जाता है कि आपका योर पार्टिसिपेशन एज वेल एज पार्टिसिपेशन ऑफ एवरी मेंबर इन एनी मैनर एज इंडिविजुअल और पार्टनरशिप फर्म इज डिबार्ड फ्रॉम पार्टिसिपेशन एंड टेंडर फॉर एग्जीक्यूटिंग द बैलेंस वर्क एंड योर सिक्योरिटी डिपॉजिट एंड परफॉर्मेंस शैल बी इन कैश। जब आप उसको टर्मिनेशन नोटिस दे देते हैं तब उसके बाद आपका ये मामला खत्म हो जाता है, दैट मींस टेंडर स्टैंड्स टर्मिनेटेड, ठीक है साहब। तो अब आप मुझे एक बात बताइए कि अब आपका, मैंने पहले आपके विवाह कराया फिर आपका डिवोर्स कराया, ठीक है सर। एक्सक्यूज मी सर। हाँ सुब्रत घोष साहब बोलिए सर। ये जो नोटिस है ये सर क्या वेबसाइट में अपलोड किया जाता है वो, अगर मैंने फिजिकली मैंने नहीं, नहीं नहीं, ये वेबसाइट पे अपलोड होके क्या फायदा होगा इससे? ये तो आपको कंसर्न पार्टी को रिसीव कराना पड़ेगा, उसके ऑफिस में दिलवाना पड़ेगा। वो अगर रिसीव ना करे तो रजिस्ट्री तो रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजा जाता है, नहीं तो उसके ऑफिस में चिपकाया जाता है और 2 लोगों का विटनेस लिया जाता है, वो सब तरीका अलग है। एक्सक्यूज मी सर। हाँ सर। एक्सक्यूज मी सर। सर वो डाइवोर्स करने से पहले उनको थोड़ा समझा बुझाने के लिए जो आर्बिट्रेशन था उसके बारे में प्रकाश डालेंगे सर? आर्बिट्रेशन अभी नहीं हुआ है, आर्बिट्रेशन की अभी बात नहीं हुई है, अभी तो 7 days नोटिस, अभी तो डाइवोर्स की बात हो रही है सर। आर्बिट्रेशन उसी बात में सर। सर आर्बिट्रेशन इसके बाद आता है क्योंकि आज नहीं है भाई, तुम लोग अपना माइक, बहुत नॉइज आ रही है। प्लीज म्यूट योर माइक, डोंट प्लीज डू नॉट मेक एनी प्राइवेट टॉक प्लीज, अदरवाइज वो बड़ा क्लास इज वेरी इंटरेस्टिंग, क्लास इज वेरी इंटरेस्टिंग, लेट्स सर कंटिन्यू, प्लीज म्यूट योर माइक्स प्लीज। ठीक है, तो ये जो है अब आप ये देखिए कि अब मैंने आपका डिवोर्स करा दिया है, अब अगर सपोज करिए कि इसके बाद डिवोर्स हो जाने के बाद अगर आपको मान लीजिए ये समझ में आ जाए कि यार वो जिससे मेरी शादी हुई थी वही अच्छी थी, अब ये जो है दोबारा शादी करना तो बड़ा मुश्किल काम है यार, उसी को घर वापस बुला लाते हैं, तब क्या करिएगा? आपने तो कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दिया। हेलो हेलो जी सर। जी सर। अब आप अगर लग जाए कि आप यार वही गड़बड़ हो गई हमसे, हमने जबरदस्ती टर्मिनेट कर दिया या डिवोर्स करा लिया अपना, तो आप जाएंगे अपने पिताजी के पास कहने के लिए पिताजी पिताजी गलती हो गई मेरी, तो अब उसी के पास, तो पिताजी आपसे क्या कहेंगे अगर आप ऐसी बात कहेंगे उनसे तो कि पिताजी डिवोर्स गलती से हो गया, ये तो बड़ा गड़बड़ हो गया, तो पिताजी क्या कहेंगे आपसे? समझौता करा ना ना, पिताजी पहले आपको गाली देंगे कि सर पकड़ के तुम तो गधे थे ही, हमें मालूम था तुम ऐसे ही सब कुछ काम करोगे, है ना, बोलेंगे ना, गाली देंगे।
तो यहाँ जी सर, यहाँ भी जब आप टेंडर टर्मिनेट करने के बाद आप जाइएगा कि भैया आप इसी को रिवाइव कर दीजिए, तो आपको सिर्फ इसको कौन कर सकता है रेलवे में, ये काम सिर्फ जनरल मैनेजर कर सकता है। तो जनरल मैनेजर के पास, हाँ बोलिए, एक बार जैसे हाँ, सर टेंडर टर्मिनेट हो गया सर, हाँ, और फिर जो रेस्ट काम बचा उसको फिर दूसरी एजेंसी को दे सकते हैं या नहीं दे सकते? हाँ आप दे सकते हैं, उसका टेंडर वैल्यू करा के एस्टिमेट करके दे सकते हैं, लेकिन उसमें ध्यान रखिएगा कि जो पुराना वाला टेंडरर है वो नहीं आएगा। अच्छा अच्छा वो आपने नोटिस में लिखा हुआ है कि यू विल बी डिवार्ड फ्रॉम पार्टिसिपेशन, तो उसको दोबारा मत दे दीजिएगा, क्योंकि अब ये हायर रेट पे आएगा, जो भी होगा वो हायर रेट पे होगा। क्योंकि एक ऐसा हुआ है सर, मतलब दो सेक्शन में केबल थोड़ा सा डाला है और भाग गया है, भाग गया है, तो आप बैलेंस दूसरा टेंडर कर सकते हैं, लेकिन उसमें ये ध्यान रहे कि पहले वाला टेंडरर या उसका कोई पार्टनर वगैरह उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, वो ध्यान रखिए सर, उसमें वही लोग कर देते हैं दूसरी कंपनी बना के सर, बहुत लोग करते हैं। अब वो करते हैं, देखो यार मिश्रा, वो तो सब प्रयागराज के लोग बहुत कुछ करते हैं, पूरा पॉलिटिक्स प्रयागराज करता है हिंदुस्तान का। अच्छा तो अब ये जो है, अब आप जनरल मैनेजर के पास जाएंगे कि साहब गलती हो गई, तो जनरल मैनेजर आपको क्या करेगा, आपको बताएगा कि आप तो गधे हैं, आप बिना देखे जो है काम करते हैं, आप बिना समझे काम करते हैं, बट आपके वो चिट्ठी भी लिख के देगा कि आप उल्लू के पट्टे हैं, आपको कुछ नहीं आता, ठीक है, आपकी सीआर में भी एंट्री कर देगा कि दिस ऑफिसर इज इनकॉम्पिटेंट फॉर दिस। बट ये प्रोविजन है कि अगर आपका कोई टेंडर टर्मिनेट हो गया और आप उसे ही रिवाइव करना चाहते हैं, तो आपको उसको दोबारा एज सिंगल टेंडर रेकमेंड करना पड़ेगा जनरल मैनेजर के पास, तब जनरल मैनेजर उसको एक्सेप्ट करेगा एज सिंगल टेंडर, और तब वो टेंडर रिवाइव किया जा सकता है। ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर टेंडर टर्मिनेट हो गया है, तो यही चीज मैंने आपसे आपकी विवाह में कही थी कि अगर आप वहां गलती करेंगे और फिर पिताजी से जाके कहेंगे कि मेरी शादी दोबारा उसी से करा दो, तो पिताजी कहेंगे तुम बहुत मूर्ख हो आदमी हो, तो यही काम यहाँ जनरल मैनेजर करेगा, ये भी रूल है। समझ में आई अब आपके? जी सर। तो मैंने आपका विवाह कराया, डिवोर्स कराया, और फिर से उसी आदमी से आपका दोबारा विवाह कराने का भी रास्ता आपको बता दिया मैंने। जी सर, ठीक है सत्यनारायण ना? जी सर, जी सर, समझ में आई। तो एज अ सिंगल टेंडर आप उसे रिवाइव कर सकते हैं अगर चाहें तो, बट वहां पे फादर विल शाउट एट यू, हियर जनरल मैनेजर विल शाउट एट यू। सो टर्मिनेट करने की पावर किसके पास में? क्या चीज? टेंडर टर्मिनेट करने की पावर किसके पास होती है? टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी के पास होती है, सब कुछ टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी के पास होता है। इसका यहां पे एक चीज मैं आपको बता दूं, आप अप्रूवल उनसे जरूर लेंगे, साइन लेटर कोई भी कर सकता है, आप इसको कंफ्यूज मत करिएगा कि साइन कौन कर रहा है, कि डीएसटी साइन कर रहा है कि डिप्टी सीएसटी साइन कर रहा है, उससे कोई मतलब नहीं। जो टेंडर एक्सेप्टिंग अथॉरिटी है, अगर 7 डेज नोटिस इशू होनी है तो उसके अप्रूवल से होनी है, 48 आवर नोटिस इशू होनी है तो उसके अप्रूवल से होनी है, और अगर टर्मिनेशन नोटिस इशू होनी है तो उसके अप्रूवल से इशू होनी है, ठीक है। किसने पूछा था यह सवाल? ओके सर, ठीक है। सो नाउ आई हैव टोल्ड यू द फ्लोटिंग, द फॉर्मुलेशन ऑफ टेंडर नोटिस, फाइनलाइजेशन ऑफ टेंडर, इशू ऑफ एलओए, परफॉर्मेंस बैंक गारंटी, वैलिडिटी ऑफ परफॉर्मेंस बैंक गारंटी एंड लेटेस्ट गाइडलाइन ऑन परफॉर्मेंस बैंक गारंटी, अमाउंट ऑफ पीनल इंटरेस्ट प्लस माइनस 25% ऑफ पीजी, then 10 this annexion 9 10 and 11 7 days notice 48 hour notice and then revival of tender after termination notice, so all these things I have told you। ab class ko agar koi sawal puchna hai to puche, nahi to main thoda sa apne man se jo batana hoga wo main batata hu। hello quotation karte hain, कोटेशन बता दूं? नहीं, अभी मुझे कुछ चीजें आपके साथ और बात करनी है वो। सर एक्सक्यूज मी सर, हाँ बोलिए।
जनरल प्रैक्टिस में मैंने टेंडर रिवाइवल होता है एक्चुअली इसमें मेरा नॉर्मली तो नहीं होता है भाई, लेकिन एक्सेप्शनल केसेस में कुछ भी हो सकता है। नॉर्मली नहीं होता है, नॉर्मली कोई करना भी नहीं चाहेगा जी सर। अच्छा अब मान लीजिए कि अब वेरिएशन के बारे में एक बात करते हैं, वेरिएशन के बारे में एक बात करते हैं कि अगर मान लीजिए कि आपने इतना बड़ा टेंडर कराया, इतना बड़ा विवाह का कार्यक्रम आयोजित किया और अगर उसमें कोई चीज कम पड़ जाए तो उसको कैसे आप जो है वो करेंगे, काम कैसे कराएंगे? अगर मान लीजिए कोई आइटम कम पड़ जाए तो उसको कैसे काम कराएंगे? नॉन शेड्यूल आइटम बनाएंगे सर। नहीं भाई, नॉन शेड्यूल आइटम बना के सब चीज ऐसे ही वेरिएशन करके सर। नहीं एक मिनट, ये आपको जीसीसी दिख रही है, आपको आइटम नंबर 3 पढ़िए। In case of increase of quantity of individual item by more than 25%, 25% तक तो आपका contractor बाध्य है each item का variation execute करने के लिए। लेकिन अगर 25% से variation ऊपर जाता है तो 125% से 140% तक आप variation कर सकते हैं, but concerned rate 98% हो जाएगा। मान लीजिए 100 रुपए आइटम का रेट है तो आप 98 रुपए, 125 से 140 तक, और 140 से ऊपर 150 तक जा सकते हैं, बट उस समय उसका रेट 96% हो जाएगा ऑफ द ओरिजिनल रेट। और अगर 150 से ऊपर जाना चाहते हैं तो कॉन्ट्रैक्टर हो सकता है मना करने के लिए फ्री है, बट लेकिन अगर वो मान जाता है तो वो रेट 96% पे पेएबल होगा। जो लेटेस्ट एसएजी, जो लेटेस्ट जीसीसी है, पहले इस वेरिएशन के लिए एसएजी ऑफिसर्स का अप्रूवल जरूरत थी, बट अब उसकी जरूरत हटा दी गई है। ठीक है, सबको ये दिख रहा है ना? यस सर। यस सर। 125 से 140 तक 98%, 140 से 150% तक 96 रुपया, 96% एंड वेरिएशन इन अबव 150% विल बी अवॉइडेड एंड वुड बी परमिटेड ओनली इन एक्सेप्शनल अनअवॉइडेबल सर्कमस्टेंसेस एंड शैल बी पेड एट 96% ऑफ द रेट अवॉर्डेड इन अ पर्टिकुलर आइटम। ठीक है, हो गया। तो ये अगर कोई आइटम आपका वेरिएशन, कोई क्वांटिटी गलत एसेस हो गई है तो ये नियम लगेंगे फॉर वेरिएशन ऑफ क्वांटिटी। एग्रीड? यस सर। अब आप लोग क्या जानना चाहते हैं, कोटेशन के बारे में जानना चाहते हैं? सर एक्सक्यूज मी सर। यस सर। हाँ बोलिए सर। एक टेंडर में वेरिएशन का कोई माने लिमिट होता है कि इतना बार हम वेरिएशन हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं, है नहीं, वेरिएशन का लिमिट यही होता है 25% तक आप सब कुछ कर सकते हैं, जितना चाहे जो जितनी बार चाहे उतनी बार 125% तक कर सकते हैं क्वांटिटी। जब अगर हाँ पूछे, अगर सर कोई आइटम नहीं है जो ये जो 125% हम करेंगे, जो आइटम ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसको हम क्वांटिटी को बढ़ाएंगे या घटाएंगे जी, लेकिन कोई ऐसा आइटम आ गया कि जो जरूरी है लेकिन ये छूट गया उसको हम लोग इंक्लूड कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। मैं अभी आपको आप 2 मिनट रुकिए, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। बहुत अच्छा कि आपने ये सवाल पूछ लिया। हेलो सर, करना पड़ेगा उसका जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा क्या सर? हेलो सर, हाँ सर बोलिए। सर ये 25% टोटल वैल्यू है कि जो ईच आइटम है सबके अलग अलग रेट हैं? वो ईच आइटम का 25% क्वांटिटी है, वैल्यू उनकी बात नहीं हो रही है जी। वैल्यू की बात मैं कर नहीं रहा हूँ इस समय जी। जी सर, जी सर। ठीक है, दो मिनट, मुझे किसी ने वो सवाल पूछा है सर, मैं पूछ रहा हूँ। हाँ। जैसे एनएस आइटम कोई होगा जैसे कि जिसे शेड्यूल में नहीं होगा, हाँ, तो बिल्कुल सही। उस पे सर वो 98% 96 वाला रूल थोड़ी लगेगा सर? नहीं नहीं उसमें नहीं लगेगा, उसमें जो नहीं, नहीं उसमें ये नहीं लगेगा भाई।
ठीक है सर, वो तो एडेंडम होगा सर, है वो तो एडेंडम होगा फिर ना एनएस आइटम का, जो एनएस आइटम नहीं पार्ट है वो उसको नहीं मिलेगा। एक मिनट रुक जा मेरे भाई, एनएस आइटम जो है वो 5 लाख रुपया और 10% ऑफ द टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू, और क्या है 5 लाख रुपया या 10% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू विच एवर इज लेस, समझे, वो अलाउड है। मुझे जरा एक मिनट ढूंढ लेने दो तो मैं तुम्हें जो है बताता हूं अभी कि जो है वो एनएस आइटम जो है वो जो आप सवाल किसी ने मुझसे पूछा था एनएस आइटम का, एनएस आइटम का आंसर ये है कि 10% ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू और 5 लाख रुपीज विच एवर इज लेस, उतने का आप वैल्यू का एनएस आइटम आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। बट एक चीज ध्यान रहे कि ये एनएस आइटम एलएआर के फॉर्म में आगे कहीं यूज नहीं हो सकता। समझ में आई? किसने सवाल पूछा था? पूछा था सर मैंने, आरके विश्वास एनएफ। हाँ, तो इसको आप एलएआर के फॉर्म में यूज नहीं कर सकते। मैं वो ढूंढ रहा हूँ, अगर मुझे मिल गया तो मैं आपको उसका अभी एक्चुअल पैराग्राफ पढ़ा दूंगा, वो मेरे पास कहीं है। इफ आई ये भी तो जीसीसी में ही अवेलेबल होगा ना सर? सर एक चीज में पूछ रहा था सर, जैसे एलएआर में यूज नहीं कर सकते तो सर कहीं किसी टेंडर में दिया गया एनएस आइटम तो वहाँ उठा भी नहीं सकते वहाँ से? नहीं, आप वहाँ से उठा भी नहीं सकते, यानी आप 3 कोटेशन मंगाना पड़ेगा सर उसके लिए। हाँ, वो आप उठा भी नहीं सकते। तो सर इसके लिए वही 3 कोटेशन मंगाना पड़ेगा, बजटरी कोटेशन, यही होगा रूल? हाँ, मतलब अगर आपको आपके पास कोई और तरीका नहीं है तो फिर बजटरी कोटेशन मंगाना पड़ेगा। और सर ये कह रहा कि कई डिवीजन में उठा रहे हैं सर, वो कैसा, वो सही रहे, सही है गलत है सर? क्या चीज? ऐसे कुछ हुआ था सर, उसे उठाया गया था तो गलत है तरीका? नहीं, अगर वो आपने मतलब मान लीजिए कि आप अपने टेंडर में यूज कर रहे हैं उसे, जैसे सर मान लीजिए सर वो पहले हमारा NWR में नॉन आरी एरिया था सर, वो आरी, अब आरी होना था उसको, तो कुछ आइटम जो SOR में नहीं थे वो हमने आरी वाले से उठाए थे, तो वो गलत है सर या सही है? मतलब फिर से सवाल फिर से पूछिए, मैं जवाब देता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ जैसे कि SOR आइटम तो हो गया सर अपना NWR का, मान लीजिए NWR का SOR, आप SOR आइटम क्या मान रहे हैं? SOR आइटम से आप क्या समझते हैं? शेड्यूल ऑफ रिक्वायरमेंट जो अपने हर जर्नल का अलग अलग होता है। नहीं, वो एक अलग तरीका हो गया, शेड्यूल ऑफ रेट्स अलग हो गया। यहाँ पे बात हो रही है एक वर्क स्टैंडर्ड की, जिसमें आपने एक आइटम भूल गए हैं आप। सपोज करिए कि आपने पॉइंट मशीन की रॉडिंग आप भूल गए हैं, ये जो है आइटम होना चाहिए था बट वो नहीं है। अब अगर पॉइंट रॉडिंग नहीं है, या पिक टेल्स अगर आपके केस में बात की जाए तो पिक टेल्स नहीं है, या प्लायर नहीं है, या जो भी आपकी जॉइंटिंग मशीन वो नहीं है, तो आपके लिए वो बहुत जरूरी चीज है, बिना उसके कॉन्ट्रैक्ट एग्जीक्यूट नहीं हो सकता है। यस सर। ठीक है, तो उस आइटम को आप टेंडर में एज एनएस आइटम, अच्छा ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू आइटम नंबर 8 पढ़ लीजिए, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू नॉन शेड्यूल आइटम इन कॉन्ट्रैक्ट फॉर वर्क्स विदाउट फाइनेंस कंकरेंस। यहाँ पे कोई फाइनेंस कंकरेंस की जरूरत नहीं है। कितना तक आप कर सकते हैं, 5 लाख या 10% ऑफ द ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू, विच एवर इज लेस। ये पावर अब सबके लिए बराबर कर दी गई है, ये दिख रही है भाई? यस सर। मिश्रा दिख रही है ये पावर? दिख रहा है सर, दिख रहा है, दिख रहा है। ये यही पावर है। अब पहले SAG और SG और JAG की फर्क थी, अब वो भी बराबर कर दी गई है, 5% 5 lakhs or 10% of the original contract value, whichever is less. ठीक है? हेलो, ओके सर, ओके ओके ना? अच्छा, अब मैंने आपको ज्यादातर, हाँ बोलिए सर। इसी केस में यदि अगर कोई आइटम पहले हमें जरूरत थी लेकिन अभी हमें जरूरत नहीं है,
उसको सेविंग करने के लिए हम कितना परसेंट उसको सेविंग कर सकते हैं, या यदि हमने कोई क्वांटिटी 100 डाला है और अब आज की डेट में हमको 20 की जरूरत है, तो क्या हम उसको 80% उसकी सेविंग कर सकते हैं? बिल्कुल आप कर सकते हैं, लेकिन आप ये ध्यान रखिएगा कि फिर इस ऐसा ना हो कि जब आप ये सेविंग कर दें तो उसके बाद L1 और L2 की पोजीशन बदल जाए, समझ रहे हैं आप? अगर आप L1 और L2 की पोजीशन बदल देंगे इस 80% सेविंग से, तो आपके अगेंस्ट में एक विजिलेंस केस खड़ा हो जाएगा कि ये क्वांटिटी आपने जानबूझ के ज्यादा रखी थी फॉर डूइंग बदमाशी। नहीं सर, ये कह रहा हूँ अवार्ड होने के बाद तो कर सकते हैं सर। नहीं, अवार्ड होने के बाद भी आप ये ध्यान रखिएगा कि L1 और L2 की इंटर से पोजीशन नहीं बदलनी चाहिए। अच्छा, क्योंकि वो दैट कैन लीड टू कॉम्प्लिकेशन, वरना वो दूसरा वाला बंदा कंप्लेन कर देगा जाके और कहेगा कि साहब इन्होंने ये क्वांटिटी ज्यादा रखी थी। यस सर, और यहाँ मेरी समझ में आई बात आपके? ये एंड दिस इज नोन एज विसिएशन। अगर चाहे प्लस में करके या माइनस में करके अगर कॉन्ट्रैक्ट विसिएट हो जाता है तो इट विल बिकम अ वेरी बैड केस, एंड देन अगेन आपको एज अ सिंगल टेंडर ले जाके एक्सेप्ट कराना पड़ेगा विद जनरल मैनेजर, और जनरल मैनेजर फिर आपको डांटेगा कि ये आपने क्या किया। तो मान लीजिए, सपोज करिए, एक मिनट मैं आपको समझा दूं ये चीज। मान लीजिए कोई हाई वैल्यू आइटम है और आप उसका वेरिएशन करते चले जा रहे हैं 25%, 50%, 40%, जितना आपकी मर्जी हुई करते चले गए आप। अगर वो 50% वेरिएशन करने के बाद आपको ये दिखता है कि जो L2 था उसने उस आइटम का रेट कम कोट किया था और L1 जो था उसने उस आइटम का रेट ज़्यादा कोट किया था, तो ऐसी स्थिति आ सकती है कि L1 जो है अब L2 बन जाए अगर वो नई क्वांटिटी कोट की जाए, और L2 जो है वो L1 बन जाए। तो उस केस में आपको L1 को एज अ सिंगल टेंडर जनरल मैनेजर से दोबारा ले जाके एक्सेप्ट कराना पड़ेगा, और फिर आपको फिर डांट पड़ेगी कि आपको चिट्ठी मिलेगी कि आपने ये क्या बेवकूफी की है। तो वेरिएशन इन द नेगेटिव साइड एज वेल एज पॉजिटिव साइड शुड बी वेरी केयरफुली डन। आप सबके दिमाग में ये लिखा रहता है कि मतलब घुसा हुआ है कि अगर हमने सेविंग कर ली तो क्या गलती कर दी। सेविंग कर दी आपने, कोई गलती नहीं कर दी। दैट मीन्स कि जिस समय आप शेड्यूल बना रहे थे उस समय आपने गलती की थी, आपको पता ही नहीं था कि फील्ड में क्या चाहिए था। 10-25% तक का तो एक्सेप्टेबल है कि भाई 25% तक गलती हो जाती है, लेकिन अगर 100 में से 20 हो रहा है और 80% सेविंग हो रही है, तो दैट मींस 80% की आपने गलती कर दी। ऐसा कैसे हो सकता है? समझ में आई? हेलो, ओके सर, ओके। यस सर, ये जब टेंडर शेड्यूल बनाइए तो उसकी क्वांटिटी और उसका रेट पूरे होशो हवाश में बनाइए, क्योंकि वो गलती हो जाने पे कोई बचाएगा नहीं आपको। और क्वांटिटी की गलती स्पेशली इंस्पेक्टर्स गलती कर नहीं सकते हैं, अगर वो गलती करेंगे तो उसका भुगतान उन्हें भुगतना पड़ेगा। इसलिए क्वांटिटी का असेसमेंट बहुत रियलिस्टिक और बहुत समझ के करना चाहिए। ठीक है। अच्छा, अब मुझे लास्ट चीज आपको बतानी है। क्या जानना चाहते हैं अब आप लोग? सर कोटेशन। सर यस सर। सर एक चीज, सर एक बात और जानना था सर। बोलिए सर। हाउ टू प्रोटेक्ट आवरसेल्फ फ्रॉम विजिलेंस केसेस सर? ये मुझे पता होता तो मैं आपको बता देता। नहीं, फिर भी सर थोड़ा बताएंगे प्लीज। मैं कैसे बताऊं यार, ये तो सवाल बड़ा मतलब बहुत मुश्किल सवाल है मेरे लिए। एक ही आंसर है, इंस्टीट्यूट पकड़ लो, जज वहां पे नहीं। ये जो है सवाल का जवाब ये है कि भाई आप लोग आंख नाक कान खुले रख के तब काम कीजिए। और दूसरा इसका सूत्र ये है कि बहुत डरिए मत। अगर आपको आपके सीनियर डीएसटी को बताना हो तो डायरेक्टली मत बताइए, लेकिन इनडायरेक्टली समझाइए कि साहब ये सब करने से हमें ये दिक्कत हो रही है सर। समझ में आई? सर सर मतलब मैं, अच्छा अब देखिए एक तरीका और है सर। हाँ बताइए। डिपो से दूर रहिए। फिर तो ये है कि कुरुक्षेत्र में उतरिए मत। सबसे अच्छा तरीका तो आजकल भारतीय रेल चल रही है कि कोई ट्रेनें नहीं चलेगी तो कोई एक्सीडेंट नहीं होगा। हाँ,
फिर तो जब इतना ही विजिलेंस का डर है हाँ, तो फिर उसके जाइए ही मत, फिर जाइए ही मत उसमें हाँ। तो वो तो फिर वो तो कायरो वो तो कायरों वाली बात हो गई भाई। अरे सर सब ब्लड प्रेशर और शुगर मरीज हो जाते हैं सर काम करते करते वहाँ। यार ऐसा है कि क्या नाम है मिश्रा बोल रहे हो ना? जी सर जी। अरे भैया मैंने तो कितनी 30-32 साल नौकरी कर डाली और इंस्टीट्यूट से पहले तक मैं करोड़ों वाले कॉन्ट्रैक्ट को हैंडल करता था जी सर। तो लेकिन आज तक मुझे ना तो ब्लड प्रेशर हुआ ना शुगर हुई सर। टाइम लगता है सर, टाइम चेंज हो गया सर। नहीं नहीं टाइम नहीं चेंज हो गया आपने तो प्लीज वन बाय वन नो क्रॉस टॉक प्लीज। आत्म शक्ति मजबूत है सर आपकी। अच्छा अब पाचन शक्ति नहीं मजबूत है? मजबूत हम मेरी ईमानदारी है तो यही तो होगी। ईमानदारी तो पाचन शक्ति है। अच्छा आप चलो जो भी है अब अपनी अपनी ईमानदारी बढ़ा लो तो पाचन शक्ति इंप्रूव हो जाएगी। अच्छा अब मुझे लास्ट चीज तुम लोगों को बतानी है डिस्पेंसिंग ऑफ कॉलिंग ऑफ टेंडर्स। मान लीजिए कि ऐसी स्थिति हो जाए कि आपको जो है वो आपके पास समय ही नहीं है टेंडर बुलाने का और आपको काम कराना है। किसी ने अभी मुझसे कहा था कि शुरू में क्लास में कि उसे बहुत सारे चार्जर वगैरह रिपेयर कराने हैं। yes, yes, बहुत से नॉन आरई एरिया में आपको अक्सर डीजल जनरेटर जो होते हैं वो रिपेयर कराने पड़ जाते हैं, खराब हो जाते हैं क्योंकि स्टेशन को ब्लैंक नहीं रखा जा सकता है। तो आपको टेंडर ना बुलाने की छूट है और टेंडर ना बुलाने की छूट को हम कहते हैं कोटेशन डिस्पेंसिंग विद कॉलिंग ऑफ टेंडर्स। That means आप कोटेशन बुला सकते हैं और वो किसके लिए बुला सकते हैं? वो बुला सकते हैं फॉर, ये आपको दिख रहा है ना, फॉर स्मॉल वैल्यू अर्जेंट वर्क्स। पावर्स हैव बीन गिवन टू वेरियस ऑफिसर्स फॉर डिस्पेंसिंग विद कॉलिंग ऑफ टेंडर्स इन केस ऑफ स्मॉल वैल्यू अर्जेंट वर्क। दिख रहा है ना आप सबको? हेलो यस सर। यस सर। अच्छा अब ये जो टेंडर ये जो कोटेशन है ये दो तरह से बुलाए जा सकते हैं। वन विद फाइनेंस कंकरेंस एंड दी अदर विदाउट फाइनेंस कंकरेंस। तो पहला मैं आपको विद फाइनेंस कंकरेंस दिखा देता हूं। फाइनेंशियल लिमिट टू डिस्पेंस विद टेंडर एंड एक्सेप्ट कोटेशंस विद फाइनेंस कंकरेंस शैल बी एज अंडर। सीनियर स्केल जेजी एंड एसजी, सीनियर स्केल विद इंडिपेंडेंट चार्ज, साल में ऐसे 12 काम वो करा सकता है, ईच काम की वैल्यू 5 लाख हो सकती है और साल में 60 लाख का वो ये काम करा सकता है कोटेशन में। ठीक है, ये पावर है सीनियर स्केल एंड जेजी एंड एसजी की। एसए ग्रेड ऑफिसर की पावर है 10 लाख की पर वर्क और 1.2 पर करोड़ है एनुअली, मतलब 12 वर्क वो ऐसे करा सकता है। पावर्स टू बी एक्सरसाइज विद ओन एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल। ये जो होगा ये विथ फाइनेंस कंकरेंस वित्तीय सहमति के साथ होगा। प्लीज ध्यान से पढ़ें, वित्तीय सहमति से के साथ ये पावर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक पावर अभी आई है जिसमें कि आप विदाउट फाइनेंस कंकरेंस आप ये पावर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें वर्क्स डायरेक्टली रिलेटेड टू सेफ रनिंग ऑफ ट्रेन्स है, जिसमें डिविजनल जेजी एसजी एंड सीनियर स्केल ऑफिसर्स विद इंडिपेंडेंट चार्ज अप टू एंड इंक्लूडिंग 2 लाख रुपीज पर केस विदाउट फाइनेंस कंकरेंस ऑन अ सर्टिफिकेट बाय एक्सेप्टिंग अथॉरिटी दैट वर्क इज ऑफ अर्जेंट नेचर एंड डायरेक्टली रिलेटेड टू सेफ रनिंग ऑफ ट्रेन्स इन हिज ज्यूरिसडिक्शन सब्जेक्ट टू एन एनुअल लिमिट ऑफ 10 लाख। ठीक है, ये विदाउट फाइनेंस कंकरेंस की पावर है। समझ आई भाई सबको? यस सर। अरविंद Yes, sir, okay. Yes, sir. दोनों में डिफरेंस सर, हाँ सर ईस्टर्न से बोल रहा है सर है? हाँ ईस्टर्न से बोल रहा है। बोलिए। अभी लॉकडाउन में कुछ कानून चेंज हुआ ना सर? आएगा टेंडर में कुछ कानून चेंज हुआ लॉकडाउन में ड्यू टू लॉकडाउन? नहीं नहीं अभी तो आप लोग अभी तो ऑफिस ही नहीं पहुंचे हैं, अभी तो टेंडर फ्लोट होना शुरू हो गया क्या?
वो रेल बोर्ड का सर्कुलर में देख रहा था क्या लॉकडाउन में कुछ कानून चेंज किया? नहीं नहीं, वो कानून चेंज किया है, वो फोर्स मेजर क्लॉज, इसको प्राकृतिक आपदा मान के इसको वो किया जाए, वो चेंज हुआ है अभी, वो बाकी कोई चीज में मेरे ध्यान में नहीं आई है, हालांकि आज मैं बैठ के देख लूंगा, आपने चूंकि ध्यान दिलाया है मुझे कि कोविड का सर्कुलर हो सकता है तो मैं आज देखूंगा, लेकिन जो मुझे याद है वो फोर्स मेजर क्लॉज मतलब प्राकृतिक आपदा का जो रूल है वो एप्लीकेबल रहेगा इस चीज के लिए। ऐसा कुछ जो यस सर, यस सर, यस सर, ठीक सर। सर ग्लोबल टिटल का जो वैल्यू चेंज किया सर है, ग्लोबल टिटल का जो वैल्यू? नहीं नहीं, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही है बालकृष्णन जी, आपकी आवाज नहीं आ रही। अच्छा, अब मुझे आपके साथ एक और बात करनी है जो बहुत जरूरी है, मैं उसको आपको बता दूं फिर मैं चलूं। अच्छा, कोटेशन के जो लेटेस्ट रूल्स हैं वो ये हैं, फाइनेंस कंकरेंस इज नेसेसरी, ये मैंने आपको दिख रहा है आपको सबको भाई, ये शेड्यूल ऑफ पावर देख, इज इट विजिबल? यस सर, यस विजिबल सर, विजिबल ना? अच्छा, फाइनेंस कंकरेंस इसको मैं दूसरे ढंग से पढ़ा देता हूँ, रुकिए, यहाँ पे मेरे पास बेटर लिखा हुआ है, मैं इससे पढ़ा देता हूँ आपको रादर देन, और कुछ चीजें जो मुझे स्पेशली बतानी होंगी वो मैं आपको उस उधर ले जाके बता दूंगा। पावर कोटेशंस का डूज एंड डोंट। हाँ सर, सर आप बता रहे थे ना तो विदाउट कोई कोटेशन में विदाउट फाइनेंस कंकरेंस का में भी टेंडर कॉल कर सकते हैं, ये हम समझ में नहीं आ रहा वो सर? नहीं नहीं, वो आप कर सकते हैं, ये देखिए जहां वर्क्स रिलेटेड डायरेक्टली टू सेफ रनिंग हो, मान लीजिए आपका कोई सिग्नल ब्लैंक हो गया हो, कोई केबल जल गया हो, कहीं आपका कंट्रोल फोन आउट हो गया और आपकी ट्रेन रनिंग इफेक्ट हो रही हो और आपके पास फाइनेंस कंकरेंस का भी टाइम नहीं है, तो सिंपली आपका सीनियर डीएसटी एक सर्टिफिकेट देगा कि भाई दिस इज वर्क रिलेटेड डायरेक्टली टू सेफ रनिंग, और 2 लाख तक का काम वो एक वर्क में करा सकता है, और ऐसे 5 काम वो साल भर में करा सकता है, 10 लाख के काम एनुअल लिमिट है उसकी, 2 लाख के 5 वर्क करा सकता है वो। सर एक्सक्यूज मी सर। हाँ बोलिए सुब्रत घोष सर। एक्चुअली पहले जहाँ मैं पोस्टिंग था वहाँ पे बरसात के पहले बैंक स्लिप होता था फ्रीक्वेंटली, तो वहाँ पे मैंने बैंक स्लिप होने से वो पाइलिंग वगैरह के लिए इमरजेंसी कॉन्ट्रैक्ट काम होता था, तो वो क्या इसी कोटेशन में आता है सर उस तरह का काम? अगर उनकी फाइनेंशियल वैल्यू 5 लाख या 10 लाख तक की है तो वो इसमें आ जाएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। मैंने जो ये पावर दिखाई है आपको, मतलब बैंक स्लिप होता है तो वो 2 लाख में काम हो जाएगा, क्या वो काम 2 लाख में हो जाएगा? नहीं है, मैं वो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट कराता था इसलिए मैं पूछा कि वो हो सकता है, अगर नहीं वो हो सकता है लेकिन वो सिर्फ 2 लाख का एक काम दे सकते हैं, अगर 2 लाख में वो बैंक स्लिप ठीक हो सकता है तो नेचुरली वो करा लेंगे इससे, क्योंकि बैंक स्लिप होना मतलब इट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू सेफ रनिंग ऑफ ट्रेन्स है, और अगर इससे नहीं होगा तो इसमें तो हो ही जाएगा, 10 लाख रुपए में तो हो ही जाएगा, अगर 10 लाख रुपए में हो जाता है तो वो विद फाइनेंस कंकरेंस भी करा लेंगे वो। सर विदाउट फाइनेंस कंकरेंस पे सर इस पे विजिलेंस नहीं हो सकता बाद में कभी कि इसमें कुछ गड़बड़ हुआ तो? नहीं नहीं, विजिलेंस क्यों नहीं हो सकता? विजिलेंस तो मान लो बिना काम कराए पैसे दे दोगे तो नेचुरली विजिलेंस हो जाएगा। तो सर वो बोल नहीं सकते कि हमने जल्दबाजी में कुछ कर लिया, महंगा ले लिया कुछ भी? अरे भाई तुम्हारे सीनियर डीएसटी को डरना चाहिए ना, वो लिख के देगा कि किस कारण से वो ये पावर अप्रूव कर रहा है, तुम थोड़े अप्रूव कर रहे हो, सीनियर डीएसटी अप्रूव करेगा तो नेचुरली वो देखेगा। ओके सर, ठीक है, लेकिन विजिलेंस केस तो कहीं भी हो जाएगा, इसका ये मतलब नहीं कि तुम्हें ये पावर दे दी गई है तो तुम इसको उठा के किसी भी तरह से यूटिलाइज करना शुरू कर दोगे, ठीक है।
अब कोटेशन के डूज एंड डोंट्स, पावर्स विल बी एक्सरसाइज्ड बाय ऑफिसर्स विद देयर ओन एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल एंड नो सेपरेट एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल, जिसकी पावर है वही एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल दे देगा। इस पावर को एक्सरसाइज स्पेयरिंगली, कम से कम इस्तेमाल करिए। द सर्कमस्टांसेस अंडर विच कोटेशन हैव टू बी कॉल्ड शुड बी स्पेल्ड आउट, इसको क्लियरली फाइल पे लिखिए कि क्यों आपको चाहिए। द वर्क शुड नॉट बी स्प्लिट फॉर द पर्पस ऑफ ब्रिंगिंग इट विद इन द एम्बिट ऑफ डिस्पेंसेशन, इसको कहीं पे भी कोई काम स्प्लिट करके कोटेशन के अंडर में नहीं लाना चाहिए। मान लीजिए आपके यहाँ एक लमसम केबल लेइंग का कॉन्ट्रैक्ट है और आप उठा के दोबारा फिर कोटेशन पे केबल लेइंग करा रहे हैं, तो इसका मतलब आप ज्यादा रेट पे, क्योंकि कोटेशन का रेट हमेशा ज्यादा होगा फ्रॉम द टेंडर। सो आप जो है ऐसा काम मत करिए कि कोई वर्क को स्प्लिट करके आप उसको एम्बिट ऑफ कोटेशन में ला रहे हैं। द रीजनेबलनेस ऑफ द रेट शुड बी गॉन इन टू ऑब्जेक्टिवली एंड इन डिटेल बाई दी एक्सेप्टिंग अथॉरिटी। एक्सेप्टिंग अथॉरिटी उसको ध्यान से देखे। कोटेशन शुड नॉट बी फॉर द आइटम विच कैन बी एग्जीक्यूटेड थ्रू एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट इंक्लूडिंग जोनल कॉन्ट्रैक्ट। आपके पास कोई केबल लेइंग कॉन्ट्रैक्ट है और आप उसके साथ साथ कोटेशन पे भी केबल लेइंग करा रहे हैं, वो गलत है। कोटेशन शुड नॉट बी फॉर द फैंसी आइटम, ठीक है। कोटेशन शुड बी ओनली फॉर द वर्क्स फॉर विच अर्जेंट इन नेचर। कोटेशन शुड नॉर्मली बी इनवाइटेड फ्रॉम एटलीस्ट 3 वेल एक्सपीरियंस कॉन्ट्रैक्टर, नॉट नेसेसरली बॉर्न ऑन अप्रूव्ड लिस्ट। एक्सेप्टिंग अथॉरिटी मस्ट टेक प्रिकॉशन टू सी दैट द कोटेशन आर फ्रॉम जेन्युइन फर्म। A register showing the full particulars of the work authorized through quotation will be maintained by the officer having power to dispense with calling of tenders. The register shall be sent to associate finance while seeking the. मैंने बताया था कि annual limit होती है 60 लाख और 1.2 करोड़, उसके लिए ये register होता है। ये जो last power है ये आजकल नहीं इस्तेमाल होती है, ये इसको हटा दिया जाना चाहिए। ये पहले letter में आई थी, the power to be exercised by field officers and their controlling HODs. आजकल हेडक्वार्टर में भी ये पावर ऑफ कोटेशन अवेलेबल है। जो चीज अब मैं आपके साथ बताने जा रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान से सुनिए मेरी बात, क्योंकि वो जो है ये है, ये सारी चीजें वही हैं जो मैंने आपको, कोटेशन शुड नॉट बी ऑफ द फैंसी आइटम, कोटेशन शुड बी ऑफ द वर्क इन अर्जेंट नेचर, कोटेशन शुड नॉर्मली बी फ्रॉम 3 वेल एक्सपीरियंस जेन्युइन फर्म, आइटम नंबर 10 वगैरह सब सही है। आइटम नंबर 12 देखिए, द पावर्स डेलीगेटेड आर टू द डिपार्टमेंट ऑब्लिक डिवीजन कंसर्न। ये जो आइटम नंबर 13 है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। द क्रॉस यूटिलाइजेशन ऑफ पावर ऑफ इक्विवेलेंट ऑफिसर इन अ डिवीजन ऑब्लिक सिंगल एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट शैल नॉट बी इन अलाउड। किसी की समझ में आई? हेलो, नहीं सर। क्रॉस यूटिलाइजेशन ऑफ पावर, मान लीजिए कि आपकी पावर खत्म हो गई है साल भर की और आप कहते हैं कि इंजीनियरिंग वाला आपसे कहता है कि मेरी पावर में तुम ये काम कर लो या वाइस वर्सा, वो गलत है। एसएनटी वाले का काम है अच्छा तुम अपनी पावर में इंजीनियरिंग का काम करा दो, वो गलत है, क्योंकि सेम डिविजन में क्रॉस यूटिलाइजेशन ऑफ पावर जो है वो अलग अलग डिपार्टमेंट का क्रॉस यूटिलाइजेशन नहीं हो सकता। नोटिस पीरियड ऑफ एटलीस्ट 7 डेज फ्रॉम NIQ नोटिस इनवाइटिंग कोटेशन शैल बी मेंटेन्ड, इन केस ऑफ इमरजेंसी द पीरियड कैन बी रिड्यूस्ड विद द अप्रूवल ऑफ अथॉरिटी एक्सेप्टिंग द कोटेशन, ठीक है। हेलो सर, क्लास को समझ में आया कोटेशन के क्या रूल है? सर कोटेशन के लिए क्या मतलब पेपर पे डालना होगा या क्या करना होता है सर? ये नहीं नहीं कोटेशन पेपर में नहीं डालना, 7 डेज दिया गया सर, ये 7 डेज आप मतलब नोटिस इनवाइटिंग कोटेशन है, आप कहीं अपने उसमें ऑफिस में तो नोटिस बोर्ड पे लगाते हैं ना कि हमें ये कोटेशन करना है। अच्छा सर, अगर आप इसका पब्लिश करने लग जाइएगा तो फिर 7 दिन तो आपके पब्लिशिंग में निकल जाएंगे, तो फिर कोटेशन का मतलब क्या रह जाएगा? ठीक है सर, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आप, और ध्यान रखिएगा 3 genuine firms का मतलब यह है कि एक ही एड्रेस पे 3 genuine firm मत ले आइएगा, नहीं तो फंस जाइएगा। अच्छा सर, मतलब वो अलग अलग फर्म होनी चाहिए, पता चले एक चाचा जी की फर्म है, एक मामा जी की फर्म है, एक ताऊ जी की फर्म है, बस हो गया तो मतलब। और एक आइटम मुझे और आपको बताना है, वो थोड़ा सा इसलिए बता देना है कि फैंसी आइटम मैंने मना किया है कि फैंसी आइटम का कोटेशन नहीं होना है, बट CST साहब के घर में आपको घड़ी लगवानी है,
तो आप उसमें क्या करेंगे? क्या नहीं लगवाएंगे तो नौकरी चली जाएगी और लगवाएंगे तो नौकरी चली जाएगी, तो क्या करेंगे आप बताइए? एडजस्टमेंट करेंगे। एडजस्टमेंट नहीं करेंगे आप, वहां लिखेंगे, अंग्रेजी लिखना सीख लीजिएगा कि टाइम कीपिंग इक्विपमेंट फॉर मॉनिटरिंग द पंक्चुअलिटी ऑफ ट्रेन रनिंग। तो टाइम कीपिंग इक्विपमेंट में कुछ भी आ जाएगा, घड़ी भी आ जाएगी और कुछ भी आ जाएगा। सर इसमें अपने को बहुत सारे वर्ल्ड को घुमाना पड़ता है। हाँ मुझे मालूम है, इसीलिए तो मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा एक चीज अब मुझे आपके साथ है। हाँ, तो उसको बहुत सारा माइक्रो प्रोसेसर बेस अलग अलग सिस्टम क्या क्या उसमें इतना डालना पड़ता है कि सामने वाला समझे ही ना उसको। हाँ हाँ बिल्कुल। कौन बोल रहा है ये बात? सैटेलाइट चलाने वाला इक्विपमेंट है ऐसा कुछ उसको डालना पड़ता है। तो हाँ रामबाड़े साहब बोल रहे हैं, कहाँ के हैं रामबाड़े साहब आप? सेंट्रल रेलवे से? हाँ सर। हाँ हाँ आपके यहाँ तो बहुत सारे सीनियर डीएससी कोटेशन मास्टर्स हैं मुझे पता है। बहुत सारे सर क्या है अलग अलग वर्ड डालने पड़ते हैं एक ही चीज के लिए, एक ही वस्तु चार बार मंगानी, मतलब एक ही टेंडर में चार वस्तुएं, एक ही वस्तु चार बार मंगाई जाती है अलग अलग हेड के नीचे। हाँ हाँ मुझे मालूम है ये बात, वो सब हम लोग भी देख चुके हैं, ऐसा नहीं है। अच्छा अब आप लोगों को ये लग रहा है कि मुझे, मैंने इतनी सारी चीजें आपको बता डाली है ना। हेलो, मेरे पास इतने सर्कुलर्स कहाँ से आए है ना, मेरे पास इतनी सारी चीजें कैसे आई? तो अब मैं आपको अपनी तिजोरी की चाबी दे रहा हूं, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से देखिए। ये वेबसाइट आपने सबने देखी होगी, देखिए। हेलो देखिए सर, देखिए ना देखिए। अब आप यहाँ पे देखिए अबाउट इंडियन रेलवे पे मैं ले गया इसको, और यहाँ पे मैं गया रेलवे बोर्ड डायरेक्टरेट्स। दिखा आपको सारे डायरेक्टरेट्स दिखे? दिखाई दे रहा। अब इस पे मैं देखिए सिविल इंजीनियरिंग डायरेक्टरेट पे गया। सिविल इंजीनियरिंग डायरेक्टरेट में देखिए वर्क्स टेंडर एंड कॉन्ट्रैक्ट मैटर्स आईआर जनरल कंडीशंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नवंबर 2018 जुलाई 2014 और सितंबर 2019, ये तीनों यहां होस्टेड हैं जीसीसी 2014 2018 2019। दिख रही है आपको? दिख रही है ना? तो इनमें से जो जो लेटेस्ट है वो आप क्लिक कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा जो भी मैंने जीसीसी कोट किया आपको पढ़ाया है जो। अच्छा अब मैं यहां जा रहा हूं कॉन्ट्रैक्ट एंड आर्बिट्रेशन सर्कुलर। यहां देखिए पीएमसी एंड एसीएस आर्बिट्रेशन एक्ट एंड लेटर्स, लेटर्स पे मैंने ये किया। और ये देखिए ये क्या आ गया भाई, सिक्योरिटी डिपॉजिट। ये दो सर्कुलर से नया निकला, ये दो सर्कुलर नया निकला स्टार्टअप और सिक्योरिटी डिपॉजिट। हाँ ये मैंने देखा नहीं था, ये मुझे अभी दिखा भाई। सर यही सर्कुलर के लिए हम बोला था ये जो अभी जो पीजीएस की है ना, रिमेनिंग सिक्योरिटी शैल बी डिडक्टेड एट द रेट ऑफ 6% इन। अच्छा यहाँ पे इन्होंने चेंज कर दिया है फ्रॉम 10% टू 6%, मतलब 6% का रेट चेंज कर दिया है यार। यहाँ पे इन्होंने ये कहा है कि सिक्योरिटी डिपॉजिट कैन बी रिलीज्ड ऑन सबमिशन ऑफ अ बैंक गारंटी, मतलब वो बैंक में पैसा रख के आपको एक बैंक गारंटी, मतलब जैसे पीजी देता है वैसे ही सिक्योरिटी डिपॉजिट के बदले में भी बीजी दे सकता है आपको। ये निकला है कोविड पैंडेमिक के लिए, ये कब निकला है? 21/5 यार ये तो अभी निकला है आज, मतलब 10-15 दिन पहले। हेलो ये 10-15 दिन पहले। अच्छा ठीक है, इसको मैं अब अगले क्लास में जरूर डाल दूंगा। यहाँ पे जो मैंने आपसे कहा था कि 10% डिडक्शन ऑफ रेट वो होगा सिक्योरिटी डिपॉजिट का फ्रॉम दी ऑन अकाउंट बिल, उसको घटा के इन्होंने 6% कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे सारे सर्कुलर्स जो हैं ये लिखे हुए हैं आपके। एक्सक्यूज मी सर। हाँ बोलिए। डिपॉजिट तो 5% है क्या चीज?
जो सिक्योरिटी डिपॉजिट सर ये जो अभी शो हो रहा था कि 10% से 6% हो जाएगा, नहीं नहीं 10% इज द रेट ऑफ डिडक्शन फ्रॉम ऑन अकाउंट बिल, वो आप समझ नहीं रहे हैं। ओके सर, ओके सर, वो गाड़ी 6% हो गया सर, वो 6% हो गया है। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर। ठीक है, अच्छा दूसरी चीज, ये सारे सर्कुलर है देखिए, ये 2020 के बाद 2019 के बाद 2018, 2017, 2016 जितने सर्कुलर जो भी मैंने आपको दिखाए हैं वो सब यहाँ लिस्टेड हैं। समझ में आई आपके? तो मैंने कोई आपको बहुत ऐसा ज्ञान नहीं दे दिया है जो कहीं मिलेगा नहीं, ये आपका सारा कुछ यहाँ सर्कुलर, लेटेस्ट सर्कुलर जो है वो यहाँ अवेलेबल है। ठीक है, अच्छा इसके बाद मैं चलता हूं आपके साथ एक और चीज है अभी तक। सर एक क्वेश्चन सर। हाँ पूछिए सर। बोले जो 10% जो बता रहा था ना, एसडीपीजी 5% डिडक्ट होता है, वो अभी 6% हो गया, पर 3% ना आप गलत समझ गए। एक मिनट रुकिए, आप चूंकि ये खुल गया है मैं आपको इसको पढ़ी देता हूँ, रुकिए आप दो मिनट रुकिए, मैं इसको मैंने पूरा पढ़ तो लिया था लेकिन मैंने आप लोगों को बताया नहीं। टू इंक्रीज द कैश फ्लो ऑफ द कॉन्ट्रैक्टर सो एज टू असिस्ट देम टू रीस्टार्ट द वर्क आफ्टर द लॉकडाउन ड्यू टू कोविड पैंडेमिक फॉलोइंग हैज बीन डिसाइडेड बाय बोर्ड MEFC फॉर ऑल प्रेजेंट ऑनगोइंग वर्क इरिस्पेक्टिव ऑफ द वैल्यू इफ कॉन्ट्रैक्टर रिक्वेस्ट फॉर द सेम। पहली बात, कॉन्ट्रैक्टर रिक्वेस्ट करे तब। सिक्योरिटी डिपॉजिट डिडक्टेड फ्रॉम ऑन अकाउंट बिल एंड अर्नेस्ट मनी कन्वर्टेड इन टू SD may be released to the contractor on submission of bank guarantee of equivalent amount by contractor from a scheduled bank. Further, contractor may be allowed if he so desires to deposit full security deposit in form of BG from a scheduled bank. Validity of submitted BG shall be 60 days beyond the date of completion of the work in case there is no maintenance period in the contract or 60 days beyond the expiry of maintenance period provided in the contract. मतलब अब सिक्योरिटी डिपॉजिट हार्ड कैश ना रख के अपने पास उसका उसके अगेंस्ट में बैंक गारंटी आप एक्सेप्ट कर सकते हैं फ्रॉम अ शेड्यूल्ड बैंक, और उसकी वैलिडिटी उतनी ही होगी, मतलब डेट ऑफ कंप्लीशन प्लस 60 डेज या मेंटेनेंस पीरियड प्लस 60 डेज। ठीक है, दूसरी चीज वो कह रहा है, इन केस सिक्योरिटी डिपॉजिट इज टू बी डिडक्टेड फ्रॉम ऑन अकाउंट बिल्स the remaining security deposit shall be deducted at the rate of 6% instead of present prescribed 10% till security deposit is available with the railways. Matlab amount will be 5% only, jo aap 5% aapka specified hai wahi rahega, but rate of deduction from kya naam hai from on account bill will be at the rate of 6% rather than at the rate of 10%. ये वर्क को इजी बनाने के लिए, वर्क को इजी बनाने के लिए, और कोई ज्यादा सहूलियत नहीं दी गई है। नहीं नहीं कोई सर। ठीक है सर, इसमें कॉन्ट्रैक्टर का सुविधा हो गया ना कि थोड़ा, हाँ थोड़ा सा सुविधा हो गया ये। ओके सर, यस सर। लेकिन लेकिन एक बात ध्यान रहे, इस चिट्ठी में सबसे बड़ी बात कही गई है कि टू ईज, अब इसमें कहीं ये नहीं लिखा है कि ये किस दिन तक वैलिड है, इसलिए इसका यह भी ध्यान रखना पड़ेगा कि ये कोविड की समस्या का को कब तक सरकार मानती है तब तक ये सर्कुलर वैलिड रहेगा। हो सकता है कि बीच में ये विड्रॉ कर लिया जाए, तब क्या करोगे? समझ रहे हो, कानून रिटर्न बैक हो जाएगा। हाँ, तो मतलब वो ध्यान रखना पड़ेगा कि अब जब तक ये चल रहा है इसके बाद वाला कोई सर्कुलर ना आ जाए। ओके सर, ओके सर, ठीक है। अच्छा, अब अभी तक मैंने आपको ये सिविल इंजीनियरिंग डायरेक्टरेट दिख रहा था ना, मैंने उसके थ्रू गया मैं। दूसरा एक वो है ट्रांसफॉर्मेशन सेल, ट्रांसफॉर्मेशन सेल को आप क्लिक करिए, यहाँ पे देखिए मॉडल शेड्यूल ऑफ पावर्स दिया हुआ है एंड सर्कुलर्स दिया हुआ है। इन्हीं दो जगहों से, इन्हीं दोनों डायरेक्टरेट से आपके वर्क स्टैंडर्ड के सर्कुलर्स और SOP इशू होते हैं, या तो वो सिविल इंजीनियरिंग डायरेक्टरेट से इशू होते हैं या ट्रांसफॉर्मेशन डायरेक्टरेट से इशू होते हैं। ठीक है, तो मैंने जो आपको अब तक पढ़ाया है वो इन्हीं दोनों जगहों से पढ़ाया। ठीक है,
ओके सर ओके। अच्छा भाई अब बंद की जाए क्लास की, अब अभी और कुछ जानना है? ओके सर। साढ़े पाँच ओके सर। साढ़े पाँच हो गया। थैंक यू वेरी मच सर। थैंक यू वेरी मच सर। मुझे तो भाई एक नई चीज हेलो